Hi everyone, good evening. This is Dr. Mamta Jawa, your microbiology faculty. I welcome you all to episode 7 of the Furray series. Hope you have been following the previous episodes as well. If not, please have a look. I have covered all the high yield topics from the point of view of second year prof exams, and this discussion which we are doing in Furray series is also going to be of use, of help for NEET PG exam aspirants or FMG exam aspirants or INICT aspirants also. Hi Tamim. Hi, good evening Doc 0098. So chalo, aaj the topic which I have chosen for this very session is bacterial genetics. Now, what is the idea behind choosing this topic? Of course, it's very, very important for your exams. But we do get we can learn a very important life lesson from bacterial genetics. That is, when things change inside you, things change around you. Now, remember, in life, change is inevitable, and it is something which is always going to be there, and it's better that. So the only thing constant in this universe is change. So it is better that we also adapt ourselves to these, changes. And that is the changing times. And it's all about, after all, the survival of the fittest. Survival of the fittest. Now, so when the things change inside you, things change around you. Now, this is true both literally and metaphorically. ठीक है, literally let's say for us, and I mean literally metaphorically both for humans, and as far as bacteria are concerned, we are going to talk about certain changes which happen inside bacteria, with the help of which they are going to adapt themselves to the changing environment, which is very much needed if at all they want to survive in the changing environment. ठीक है, तो now have a look at this guys. Now, see, if I ask you what is life, life is nothing but proteins. ठीक है, life is nothing but proteins. Proteins कहाँ से आते हैं? mRNA से. और mRNA कहाँ से आएगा? Genes से. So सारा का सारा जो खेल है ना, that is of the genes. सारा का सारा खेल genes का ही है, right? तो अगर तो हम जीन्स को चेंज कर लें, अगर कोई नया जेनेटिक मटेरियल, कुछ नई जीन्स बैक्टीरिया अक्वायर कर लें या फिर एक्सचेंज कर लें अपनी जीन्स को, थोड़ी सी अपनी कोई जीन उन्होंने किसी और बैक्टीरियम के साथ, या किसी और जेनेटिक मटेरियल के साथ एक्सचेंज कर ली, तो क्या होगा? देर इज गोइंग टू बी एन ऑल्टरेशन इन दी mRNA एनकोडेड बाय दैट वेरी जीन. वो वाली जीन जो बैक्टीरिया ने या रिसीव करी है या फिर उसने एक्सचेंज करी है. सो in other words, this altered mRNA is going to lead to altered proteins. It will translated into a new altered protein. अब ये new protein help कर सकता है bacteria को to the changing environment. Now what changing environment am I talking about? Let's say in bacteria के environment में कुछ metals हैं, like for example silver है, mercury है, and you all know these metals have got antibacterial properties. So अगर तो bacterium ने ऐसी gene acquire कर ली which encodes for a protein which degrades these metals. So bacteria अब क्या कर पाएगा? अब वो survive कर पाएगा इस environment के अंदर, है ना? Alright. So ये नई genes acquire करने का process क्या होता है, वो हम आज के session में देखेंगे. Now first and foremost, थोड़ी सी रिविजन ऑफ बैक्टीरियल जीनोम. बैक्टीरियल जीनोम इज नथिंग बट वॉट. नाउ लेट मी जस्ट ड्रॉ अ टीनी टाइनी डायग्राम. नाउ वॉट यू सी ओवर हेयर, आई एम यूजिंग येल्लो कलर टू ड्रॉ समथिंग सर्क्युलर, एंड लेट मी नाउ ड्रॉ समथिंग एल्स ऑल्सो इन येलो. ऐसे दो धागों जैसी चीज मैंने बना दी है यहाँ पे, लुकिंग लाइक मैगी नूडल्स, दे आर इंटरट्वाइंड विद ईच अदर. ठीक है, तो हम इसको कंसिडर करेंगे. हालांकि मैंने ऐसे दो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स बनाया, लेकिन हम मान के चलेंगे कि ये क्या है, ये एक ही मॉलिक्यूल है. तो अगर मुझे इस मॉलिक्यूल को डिस्क्राइब करना हो तो व्हाट कैन आई से. सो दिस इज अ सिंगल मॉलिक्यूल, देखने में सर्क्युलर लग रहा है ना, तो आई मीन रफली या सम व्हाट सर्क्युलर है, बहुत परफेक्ट सर्कल नहीं है, सिंगल नेवरदलेस. सो सर्क्युलर है, सिंगल सर्क्युलर डबल स्टैंडर्ड, छोटा डी और छोटा एस, डबल स्टैंडर्ड DNA molecule is nothing but the bacterial genome. और bacterial genome की और खास बात क्या है,
it has got no introns. It has got no introns. So I can see that bacterial genome is one continuous what? It is one continuous exon. ठीक है, तो exons basically क्या होते हैं? Exons are those sequences in the genes which are expressed. Which are expressed मतलब कि ये वाले जो exons होते हैं, exons जो genes होती हैं, they are going to be you know transcribed into mRNA, फिर mRNA finally are going to be encoded into or translated into the protein. So remember E for exons, E for expression. Introns क्या होते हैं? Introns are nothing but the intervening sequences, so kind of you know traffic का काम करते हैं जो express नहीं होते हैं. So introns are nothing but the intervening sequences जो express नहीं होते हैं. राइट, तो बैक्टीरियल जीनोम तो यही रहता है सारे बैक्टीरिया में, सिंगल सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल. देन वी हैव गॉट अ रिलेटेड वर्ड कॉल्ड एज प्लाज्मिड. पहली बात तो पी फॉर प्लाज्मिड, ठीक है, पी फॉर रिमेंबर प्रोकैरियोट्स, पी फॉर प्लाज्मिड, पी फॉर प्रोकैरियोट. सो प्लाज्मिड बेसिकली क्या है? ये मेडिकली सिग्निफिकेंट प्रोकैरियोट्स हमारे लिए क्या है? मेडिकली सिग्निफिकेंट बैक्टीरिया जो हम पढ़ते हैं. सो प्लाज्मिड्स पहली बात तो किसमें होते हैं? प्रोकैरियोट्स में. हमें किस किन प्रोकैरियोट्स से मतलब है? बैक्टीरिया से जो मेडिकली सिग्निफिकेंट है. मेडिकली सिग्निफिकेंट से क्या मतलब है मेरा? जो हमें मतलब ह्यूमन बींग्स को तंग कर सकते हैं, मतलब डिजीज हमें कॉज कर सकते हैं आफ्टर इन्फेक्टिंग अस. सो प्लाज्मिड का क्या मतलब हुआ? प्लाज्मिड इज नथिंग बट एन एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल जेनेटिक मटीरियल एंड इट इज स्मॉलर देन द बैक्टीरियल जीनोम. बैक्टीरियल जीनोम में तकरीबन होती हैं 3000 जीन्स. बैक्टीरियल जीनोम में लगभग 3000 जीन्स होती हैं. एंड प्लाज्मिड हैज गॉट वन टेंथ जीन्स इन कंट्रास्ट टू द बैक्टीरियल जीनोम. मतलब कि तकरीबन कितनी होगी? 300 जीन्स. ठीक है, 300 जीन्स हो गई. एंड प्लाज्मिड की खास बात क्या है? प्लाज्मिड जो होते हैं ना, दे इनको इंटरफेरेंस नहीं पसंद. ठीक है, तो ये मस्त मौजी होते हैं. कहने का मतलब है दीज आर ऑटोनोमस एंटिटीज एंड दीज आर सेल्फ रेप्लीकेटिंग. इनकी रेप्लीकेशन का कोई लेना देना या मतलब नहीं होता है विद द रेप्लीकेशन ऑफ द बैक्टीरियल जीनोम. ठीक है, सो दीज आर सेल्फ रेप्लीकेटिंग ऑटोनोमस एंटिटीज. अब देखो, जब हम ये कह रहे हैं कि प्लाज्मिड्स क्या है? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल है. इसका मतलब प्लाज्मिड्स में क्या है? जीन्स ही हैं. और शुरू में मैंने क्या बताया था? लुक एट दिस, लाइफ इज नथिंग बट प्रोटीन्स, जीन्स. ठीक है, जीन्स कहाँ से आती हैं? आई मीन जीन्स विल गिव राइज टू mRNA एंड mRNA फाइनली आर गोइंग टू बी ट्रांसलेटेड इनटू द प्रोटीन्स. तो जिन बैक्टीरिया के पास प्लाज्मिड होंगे, इसका मतलब वो बैक्टीरिया कैन एनकोड फॉर और दे कैन एक्सप्रेस यू नो सम एक्स्ट्रा काइंड ऑफ प्रोटीन्स. सो प्लाज्मिड्स बैक्टीरिया को क्या दे रहा है? प्लाज्मिड बेसिकली बैक्टीरिया को एक तरह का यू नो एक्स्ट्रा एज दे रहा है. और प्लाज्मिड सारे बैक्टीरिया में नहीं पाया जाता है. तो ये अपने आप में भी एक क्वेश्चन है कि इज प्लाज्मिड एसेंशियल फॉर लाइफ और नॉट? नहीं, प्लाज्मिड इज नॉट एसेंशियल फॉर लाइफ. ठीक है, इसको भी हम लिख लेते हैं. इट इज नॉट एसेंशियल. प्लाज्मिड इज नॉट एसेंशियल फॉर लाइफ. ठीक है, नाउ कंटिन्यूइंग विद प्लाज्मिड. सो बेसिकली प्लाज्मिड को मैं बोल सकती हूँ एक तरह की ना लग्जरी आइटम है. ठीक है, लग्जरी आइटम. नाउ प्लाज्मिड, क्योंकि इसके ऊपर जीन्स होती हैं, तो दीज जीन्स एज आई सेड कैन गिव राइज टू इवेंचुअली अ लॉट ऑफ प्रोटीन्स. सो द इम्पॉर्टेंट यू नो प्रोटीन्स विच द प्लाज्मिड कैन इनकोड फॉर, रिमेंबर पाइलाई. Pila is the plural of pilus. Pilus, you all know, is a kind of adhesin which is present in gram-negative organisms. और उसका काम क्या होता है pilus का? Pilus का काम होता है attachment to the host cells. ठीक है, तो pilus secrete, pilus you know encode करने वाली जो genes होती हैं कई बार कई सारे bacteria में कुछ plasmids पे ही होती हैं. And pilus जो होता है, it's a very very important क्या? It's a very very important virulence factor. Virulence factor का मतलब arms and ammunition या अस्त्र और शस्त्र of microbes with the help of which they गेट अस इन टू ट्रबल. मतलब कि वो हमें बीमार कर सकते हैं. ठीक है, इज दिस क्लियर एवरी वन? देन एल से हम लिख सकते हैं लाइट रेजिस्टेंट. दैट इज कौन सी लाइट? यू वी, अल्ट्रा वायलेट रेज रेजिस्टेंट. लाइट रेजिस्टेंट एंजाइम्स क्या मतलब है? मतलब कि डीएनए रिपेयर एंजाइम्स.
डीएनए रिपेयर एंजाइम्स, यूवी रेस से जो डैमेज कई बार बैक्टीरिया को हो सकती है वो डैमेज से कुछ बैक्टीरिया अपना बचाव कर सकते हैं बाय वर्च्यू ऑफ सर्टन डीएनए रिपेयर एंजाइम्स जिनकी जीन्स प्रेजेंट होती है ऑन सर्टन प्लाज्मिड्स. देन वी हैव गॉट एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट एंजाइम्स. कुछ कुछ बैक्टीरिया को प्रिविलेज है, ब्लेसिंग है, लग्जरी है, नियामत है ऑफ वॉट ऑफ यू नो एस्केपिंग द अटैक बाय सर्टन एंटीबायोटिक्स, बिकॉज दोज एंटीबायोटिक्स आर गोइंग टू बी डिग्रेडेड बाय सर्टन एंजाइम्स. दीज एंजाइम्स आर नोन एज एंटीबायोटिक यू नो रेजिस्टेंस वाले एंजाइम्स जिनकी जीन्स भी किस पे प्रेजेंट होती है सर्टन काइंड ऑफ प्लाज्मिड्स. देन एस से हम सोच सकते हैं सिक्रीटेड एक्सोटॉक्सिन्स. टॉक्सिन्स इन जनरल आर नथिंग बट पॉइजनस सब्सटेंसेस प्रोड्यूस बाय सर्टन बैक्टीरिया. ब्रॉडली दो तरह के होते हैं, एक्सोटॉक्सिन और एंडोटॉक्सिन. एंडोटॉक्सिन इज प्रेजेंट एज एन इंटेग्रल स्ट्रक्चरल कॉम्पोनेंट इन द आउटर मेम्ब्रेन ऑफ ग्राम नेगेटिव ऑर्गेनिजम्स. एक्सोटॉक्सिन्स ऑन द अदर हैंड स्ट्रक्चरल कॉम्पोनेंट नहीं होता. दिस इज जस्ट लाइक एनी अदर प्रोटीन विच इज सिक्रीटेड और यू नो प्रोड्यूस्ड आउटसाइड, थ्रोन आउटसाइड बाय द बैक्टीरिया. एंड एक्सोटॉक्सिन्स कैन बी प्रोड्यूस्ड बाय बोथ ग्राम पॉजिटिव एंड ग्राम नेगेटिव bacteria. So just for the sake of mnemonic, I have written secreted exotoxins. Then M stands for what? थोड़ी देर पहले मैंने एक उदाहरण दिया था कि अगर bacteria के environment में कुछ metals हैं like you know silver, mercury, which have got antibacterial properties. अब इन metals को अगर हम reduce कर दें, अगर bacteria reduce कर दें, मतलब कि metal reductases. So these enzymes called as metal reductases, इन enzymes की जो genes होती हैं वो भी कुछ प्रकार के plasmid पे पाई जाती हैं. तो अगर किसी bacterium के पास ऐसा plasmid है तो the antibacterial effect of you know silver or mercury वगैरह का effect ऐसे bacterium पे नहीं होगा, तो वो bacteria जंग जीत जाएगा हमसे. ठीक है, देन आई जो है दैट इज़ यू नो यूजली इन द कंटेक्स्ट ऑफ यू नो नॉट मेडिकली सिग्निफिकेंट बैक्टीरिया. सो बेसिकली आई मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, रिमेंबर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फिक्सेशन एंजाइम्स. ठीक है, सो प्लांट्स के लिए जो बैक्टीरिया सिग्निफिकेंट होते हैं उनके लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन एंजाइम्स रेलेवेंट है, नॉट रियली फॉर यू नो ह्यूमंस, द मेडिकली सिग्निफिकेंट बैक्टीरिया आई मीन. एंड डी स्टैंड्स फॉर वॉट, डी स्टैंड्स फॉर डिग्रेडेटिव, डी स्टैंड्स फॉर डिग्रेडेटिव एंजाइम. सो लेट मी जस्ट हाईलाइट दिस. सो प्लाज्मिड के नाम से ही हमने सीख लिया कि यू नो प्लाज्मिड जो कि नथिंग बट प्लाज्मिड को समझो एक्स्ट्रा करेंसी, एक्स्ट्रा पैसा. तो मतलब एक्स्ट्रा जीन्स होगी, तो एक्स्ट्रा जीन्स मतलब एक्स्ट्रा प्रकार के प्रोटीन्स. किस प्रकार के प्रोटीन्स? ये सारे के सारे, राइट. तो प्लाज्मिड के बारे में हम थोड़ी और चर्चा करेंगे थोड़ी ही देर के बाद. नाउ आज का टॉपिक जैसे मैंने बोला कि बैक्टीरियल जेनेटिक्स है. एंड यू नो अब एज आई एक्सप्लेन्ड कि भाई अगर एनवायरनमेंट में कुछ चेंज आ रहा है, लाइक कुछ मेटल्स आ गए, तो उनको यू नो उनको इनएक्टिवेट करने के लिए इस प्रकार के मेटल रिडक्टेजेस एंजाइम्स अगर होंगे किसी बैक्टीरिया के पास तो वो बच जाएगा. अब मान लो ये वाले प्लाज्मिड को ट्रांसफ़र करवाना है एक बैक्टीरियम से दूसरे बैक्टीरियम को, ताकि वो फेलो बैक्टीरियम को भी कुछ एडवांटेज मिल जाए, उस बेचारे को भी थोड़ा सा फ़ायदा मिल जाए, उसकी थोड़ी मदद हो जाए, वो भी ऐसे मेटल से अपना बचाव कर ले. अब फिर कैसे ये चीज़ संभव हो पाएगी, कैसे पॉसिबल हो पाएगा, प्लाज्मिड को ट्रांसफ़र कैसे करेंगे? सो बेसिकली ना अगर हमें जेनेटिक मटेरियल या जीन्स को ट्रांसफ़र करना है फ्रॉम वन फेलो बैक्टीरियम टू अनदर फेलो बैक्टीरियम, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफ़र. और उसके तीन इंपॉर्टेंट यू नो प्रकार के तरीके हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे प्रिसाइजली, जैसे कि ट्रांसफॉर्मेशन. ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन, उसके बाद आते हैं कॉन्जुगेशन पर, एंड देन फाइनली ट्रांसडक्शन. ठीक है, ट्रांसडक्शन. व्हाट इज मेंट बाय वर्टिकल ट्रांसफर ऑफ जीन्स? वर्टिकल ट्रांसफर यू नो ट्रांसफर ऑफ जीन्स इज नथिंग बट ट्रांसफर ऑफ जीन्स फ्रॉम द मदर बैक्टीरियम टू द और पेरेंट बैक्टीरियम टू द डॉटर बैक्टीरियम. तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि पेरेंटल जनरेशन से सब्सिक्वेंट जनरेशन को जीन्स ट्रांसफर हो रही हैं यू नो ड्यूरिंग रेप्लीकेशन. एंड बैक्टीरिया मल्टीप्लाई डिवाइड बाय हाउ? ऑफकोर्स बाय बाइनरी फिशन. ठीक है, बाइनरी फिशन. तो उसमें तो सेम ही जीन्स ट्रांसफर हो रही हैं, है ना. तो यहाँ पे लेकिन जब हम हॉरिजॉन्टल यू नो जीन ट्रांसफर की बात करें, तो जीन्स एनकोडिंग फॉर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, जीन्स एनकोडिंग फॉर सर्टेन विजिलेंस फैक्टर्स लाइक पाइलाई वगैरह वगैरह जो मैंने अभी प्लाज्मिड के फंक्शन बताए, वो सारी जीन्स भी फेलो बैक्टीरियम को ट्रांसफर हो सकती हैं बाय वन और मोर ऑफ दीज मेथड्स. एंड जब इस प्रकार से ट्रांसफर होता है ऑफ जीन्स फ्रॉम अ फेलो बैक्टीरियम टू अनदर बैक्टीरियम, एंड दिस ट्रांसफर बाय द वे इज नॉट टेकिंग प्लेस ड्यूरिंग सेल डिविजन ऑफ बैक्टीरिया, हम उसे क्या बोल देते हैं? हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफर. ठीक है, उसे बोलते हैं हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफर. अब
Now, before I go into details of each of these, that is transformation, conjugation, and transduction, let us familiarize ourselves with two important processes. The first one is, look at this. It is known as homologous recombination. Ab isme dekho kya hota hai. Now on your screens you can see two structures jo ki yellow color ke dikh rahe hain. Ab left wale ko dekhte hain. To basically ye bhi ek bacterium hai, theek hai, ye bhi ek bacterium hai, theek hai, aur ye bhi ek bacterium hai. To matlab basically ye same hi bacterium hai, theek hai. To thodi der baad is bacterium ki bacterium ki halat kya hogi. Now imagine करो ये जो bacterium है ना, ये वाले bacterium ने internalize कर लिया एक exogenote. तो exogenote is nothing but a gene segment containing genes. ये ऐसे linear segment है, linear segment of genes basically, ठीक है. और तो जो genes इसके ऊपर होती हैं, these are let's say A minus and B minus, and these genes are homologous to the genes present in the chromosome of this bacterium or the genome. So this is nothing but the bacterial genome. For the sake of keeping the diagram simple, it is just drawn as a single circle. Even though यहाँ पे एक single आपको thick line दिख रही है blue color की, it's actually double stranded intertwined DNA जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, right? अब देखो, ये linear segment containing genes जब अंदर आ गया इस bacterium के, ये मान लो पहले environment में था, इस bacterium ने internalize कर लिया. अब this exogenote has to be incorporated into the bacterial genome, otherwise इसको nucleases नाम के enzymes जो है ना वो degrade कर देंगे, ठीक है, इसको डिग्रेड कर देंगे. अब हम ये देख रहे हैं कि जो इस एक्सोजीनोट पे जीन्स हैं, दैट इज ए माइनस एंड बी माइनस, वो हैं होमोलोगस टू दीज टू जीन्स. कौन सी वाली? ए प्लस एंड बी प्लस. एंड तो इस वजह से ना, बिकॉज दीज आर होमोलोगस जीन्स, दीज जीन्स कैन बी एक्सचेंज्ड. अब देर आर टू कंडीशन टू बी सेटिस्फाइड फॉर दिस प्रोसेस टू अकर, दैट इज कौन सा प्रोसेस? एक्सचेंज ऑफ जीन्स टू टेक प्लेस. तो एक तो भाई जो प्री रिक्विजिट है वो ये होना चाहिए कि दोनों के दोनों जो एक्सचेंज हो रहा है जीन्स में, आदान प्रदान हो रहा है, वो एक तो जीन्स जो हैं होमोलोगस हो, ठीक है. दूसरा प्री रिक्विजिट, दूसरी कंडीशन टू बी सेटिस्फाइड इज द प्रेजेंस ऑफ रिकॉम्बिनेजेस, ठीक है. रिकॉम्बिनेजेस नाम के एंजाइम्स, ये अलग अलग प्रकार के होते हैं, लाइक आर ई सी ए बी सी एंड डी. लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो अत्यंत अनिवार्य या आवश्यक होता है वो है रेक ए जीन, रेक ए प्रोटीन होता है, विच इज़ एनकोडेड बाय द रेक ए जीन जो यहाँ पे ग्रीन कलर से दर्शाई गई है. इसको आप ऐसे सोच लो कि भाई जैसे हम सिग्नल पे जाते हैं ना, तो ग्रीन, जब सिग्नल ग्रीन होता है मतलब कार आगे जा सकती है, आपका हमारा व्हीकल आगे जा सकता है. तो इसी प्रकार से जब रेक ए जीन प्रेजेंट होती है, विच एनकोड्स फॉर द रेक ए जीन प्रोडक्ट विच इज नथिंग बट द रिकॉम्बिनेस ए नाम का एंजाइम जो यहाँ पे हमने ग्रीन कलर से शो किया है, जब ये भी प्रेजेंट होता है तो फिर मौजी मौजा है. क्या मतलब? इस एंजाइम की प्रेजेंट में नाउ देयर इज गोइंग टू बी एक्सचेंज ऑफ दीज होमोलोगस जीन्स. कौन कौन सी होमोलोगस जीन्स? ए माइनस बी माइनस कैन बी एक्सचेंज्ड फॉर ए प्लस बी प्लस. नाउ लुक एट दिस, द सेम बैक्टीरियम आफ्टर सम टाइम व्हाट विल हैपन. अब ए प्लस बी प्लस जो कि बैक्टीरियम क्रोमोसोम का हिस्सा थी, उसने छोड़ दिया बैक्टीरियल क्रोमोसोम को, उसकी जगह किसने ले ली? ए माइनस बी माइनस, ठीक है, राइट. दिस इज कॉल्ड एज होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन ऑफ जीन्स. सो द जीन्स एंडिंग अप ऑन द लीनियर पीस ऑफ डीएनए आर लॉस्ट अनलेस एंड अंटिल दे आर इनकॉर्पोरेटेड इन टू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम बाय दिस प्रोसेस, ठीक है. सो दिस इज नथिंग बट होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन. आगे देखते हैं. अब देर इज अनदर काइंड ऑफ रिकॉम्बिनेशन जिसे बोलते हैं साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन. अब देखो इसमें क्या होता है, होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन के लिए जो मैंने पहली प्री रिक्विजिट या कंडीशन टू बी सेटिस्फाइड बताई थी वो ये थी कि द जीन्स हैव टू बी होमोलोगस. साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन में रिमेंबर द जीन्स नीड नॉट बी होमोलोगस. उदाहरण के तौर पर मान लो ये एक प्लाज्मिड है, ठीक है, ये जो अंदर हमारे को दिख रहा है ना ये वाला रेड कलर का, लेट्स से दिस इज अ प्लाज्मिड. यू ऑल नो व्हाट इज अ प्लाज्मिड, अभी मैंने बताया था, इट्स नथिंग बट अ सिंगल सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल, ठीक है. तो मान लो ये प्लाज्मिड अगर अंदर प्रेजेंट है इस बैक्टीरियम के, लेट मी जस्ट जूम द डायग्राम. नाउ इस प्लाज्मिड के ऊपर आप कुछ पर्पल कलर का दिख रहे हो, अगर देख रहे हो, राइट, इमेजिन करो कि एक तरह का दरवाजा है,
ठीक है, एंड बैक्टीरियल क्रोमोसोम के ऊपर भी एक तरह का दूसरा दरवाजा है जो स्काई ब्लू कलर का दिख रहा है, राइट. सो बेसिकली ये दरवाजा, आई मीन द प्लाज्मिड विच इज नथिंग बट सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल विल ओपन अप एट दिस दरवाजा. सो दिस विल ओपन अप, सो दिस ओपन्स अप, एंड ये वाला दरवाजा जो बैक्टीरियल क्रोमोसोम पे है दिस ऑल्सो ओपन्स अप. And this red colored plasmid is going to be incorporated specifically, you know, between these sites on the bacterial chromosome. कौन सी sites? जिस site of the bacterial chromosome पे ये sky blue color का दरवाजा खुल रहा है. तो यहाँ पे इसको बोलते हैं site specific recombination. Site specific का basically यही मतलब है कि ये जो plasmid है ना वो इसी जगह पे अपने आप को integrate करवा सकता है या जुड़वा सकता है इस bacterial chromosome के साथ, राइट. सो एंड इन जिनको मैं दरवाजा बोल रही हूँ उनको एक्चुअली क्या बोलते हैं, इंटीग्रेशन साइट्स, है ना, इंटीग्रेशन साइट्स बोल रहे हैं हम इनको, क्योंकि इसी इसी साइट पे यू नो बैक्टीरियल क्रोमोसोम खुल रहा है और प्लाज्मिड आके ऐड हो रहा है. सो अनलाइक साइट्स, अनलाइक होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन जहाँ पे एक्सचेंज ऑफ जीन्स हो रहा था, यहाँ पे जीन्स आर एडेड, यहाँ पे न्यू जीन्स आर एडेड टू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम. ठीक है, कोई जीन्स एक्सचेंज नहीं हुई, रादर नई जीन्स आ गई हैं. सो बेसिकली ये दो प्रकार के प्रोसेसेस हैं, तरीके हैं टू वेलकम द यू नो न्यू जीन्स इनटू द लाइफ ऑफ अ बैक्टीरियम, राइट. ऑल राइट, नाउ टॉकिंग अबाउट द वेरी फर्स्ट मेथड ऑफ हॉरिजॉन्टल यू नो जीन ट्रांसफर और जीन एक्सचेंज इन बैक्टीरिया, दैट इज यू नो ट्रांसफॉर्मेशन विच वॉज डिस्कवर्ड बाय सर फ्रेडरिक ग्रिफिथ. ठीक है, सर फ्रेडरिक ग्रिफिथ वॉज अ ब्रिटिश, ही वॉज अ ब्रिटिश बैक्टीरियोलॉजिस्ट हु एक्चुअली डिस्कवर्ड, ये आपके लिए क्वेश्चन भी है, हु डिस्कवर्ड द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन. ही डिस्कवर्ड द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन इन अ बैक्टीरियम, नेमली अ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरियम. सो लेट मी राइट द नेम इन ब्लू कलर, दैट इज स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिए, also known as what, it is also known as pneumococcus. Pneumococcus, you all know, it's a lanceolate shaped diplococcus, kuch is tarah se dikhta hai, lanceolate or flame shaped, and it is encapsulated. Theek hai, let me give it eyes. It's a very cunning fellow by virtue of what, by virtue of the presence of this capsule, which is a polysaccharide capsule, and it is the most important virulence factor of this organism, most important virulence factor. ठीक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट विलनेस फैक्टर इसका यही होता है. सो लैंसियोलेट शेप्ड और फ्लेम शेप्ड डिप्लो कोकस इट इज. नाउ नाउ लुक एट दिस, नाउ आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू पे अटेंशन टू द इंट्रीकेसीज ऑफ दिस डायग्राम. अब यहाँ पे हम जाएंगे लेफ्ट से राइट, एंड हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, नाउ सी दिस, नंबर वन आप ये देख रहे हो बैक्टीरिया है एक येलो कलर का, है ना. अभी हम इसको बोल रहे हैं कि भाई ये एक नॉन कॉम्पिटेंट बैक्टीरियम का मतलब ये होता है कि अभी ये अपने सरफेस पे ऐसे कोई प्रोटीन्स एक्सप्रेस नहीं कर रहा जो डीएनए को पकड़ ले. इमेजिन करो इस बैक्टीरियम के एनवायरनमेंट में अगर कोई यू नो जीन सेगमेंट्स प्रेजेंट हैं, कोई बगल में पड़ोस में कोई बैक्टीरियम अगर मर गया, ठीक है, अनफॉर्चुनेटली द बैक्टीरियम डाइड बिकॉज ऑफ सम रीजन, तो फिर बैक्टीरियम अंडरगोज इट अंडरवेंट लाइसिस एंड द लाइसिस रिलीज्ड आउट यू नो द जीन्स ऑफ दैट बैक्टीरियम. तो एनवायरनमेंट, इस बैक्टीरियम की विसिनिटी या एनवायरनमेंट में वो वाली जीन्स प्रेजेंट है, है ना. लेकिन राइट नाउ दिस बैक्टीरियम कैन नॉट इंटरनलाइज दोज जीन्स, कैन नॉट टेक देम अप, क्योंकि अभी ये नॉन कॉम्पिटेंट है. कहने का मतलब ये है कि अभी ये बैक्टीरियम राइट नाउ इज नॉट एक्सप्रेसिंग एनी प्रोटीन्स ऑन इट्स सर्फेस टू विच दैट डीएनए कैन कम एंड गेट अटैच्ड टू. सो आई कैन जस्ट से दैट टू बी एबल टू इनकॉर्पोरेट द डीएनए और द जीन्स प्रेजेंट इन द एनवायरमेंट, अ बैक्टीरियम फर्स्ट हैज टू एक्सप्रेस ऑन इट्स सर्फेस सर्टन फेविकॉल और फेविस्टिक लाइक मॉलिक्यूल्स. Unless and until they are going to be expressed, the bacterium cannot take the genes. And once those fevicol or fevistic like molecules start getting expressed, we are going to refer to that bacterium as a competent bacterium. ठीक है, competent. तो अभी के लिए हम ये देख रहे हैं कि ये number one, I mean this is the very first scenario. ये एक non-competent bacterium है और ये rough है, मतलब ये non-encapsulated है. जो bacteria express करते हैं capsule जिनके पास होता है उनको smooth strains of bacteria बोलते हैं, जो नहीं express कर रहे हैं capsule उनको rough बोल रहे हैं. So because Sir Griffith ने Streptococcus pneumoniae में you know transformation discover किया था, तो हम उसी से इस चीज़ को समझेंगे. So right now imagine
And this is a Streptococcus pneumoniae. Again, for the sake of keeping the diagram simple, it is shown just like this circle and not really the lanceolate shaped bacterium. ठीक है, तो अभी के लिए so far so good. तो ये वाला एक bacterium, bacterial you know chromosome is you know like this. This is the outline of the bacteria. इसके पड़ोस में free DNA present है from some dead cell. पर अभी ये bacterium इसको ले नहीं पा रहा है क्योंकि ये वो फेविकॉल या फेविस्टिक like molecules express नहीं कर रहा अपने surface पे, तो अब ये non competent है. फिर क्या होगा, under certain growth conditions अगर environment में कुछ ऐसी चीजें हुई which infuse certain changes in this bacterium which in turn are going to lead to expression of those fevicol or fevistic like molecules, details of which you need not know, क्या होगा, ये bacterium competent बन जाएगा. तो basically कुछ तो ऐसा change होगा environment में which in turn will influence this bacterium to express certain proteins which are nothing but fevicol या fevistic like molecules, जो कि अब क्या करेंगे, अब इस bacterium को पहली बात तो competent बना देंगे. competent enough to do what, competent enough to attach this red colored DNA जो कहाँ था, पड़ोस में present था. ठीक है, तो competent cell now is able to bind the DNA. गुड इवनिंग दी आउल आइस. ठीक है, उसके बाद क्या होगा, अब देखो, अब ये इसने डीएनए इसने अपने आप से अटैच कर लिया सर्फेस पे. अल्टीमेटली ना क्या होगा, एक स्ट्रैंड ऑफ डीएनए इज गोइंग टू बी डिग्रेडेड एंड वन स्ट्रैंड इज गोइंग टू बी इंटरनलाइज एज यू कैन सी इन डायग्राम नंबर 3. तो डीएनए अब अपटेक का अपटेक होगा अंदर, ये इंटरनलाइज कर लेगा ऑर्गेनिज्म. ठीक है, अब मान लो ये येलो वाला बैक्टीरियम इज एक्सप्रेसिंग दिस रिकॉम्बिनेज ए वाला जीन ऑल्सो विच इन टर्न इज गोइंग टू एनकोड फॉर द रिकॉम्बिनेज ए एंजाइम और द रिकॉम्बिनेज ए प्रोटीन विच आई सेड इज नथिंग बट अ ग्रीन सिग्नल फॉर द गो अहेड फॉर द अकरेंस ऑफ होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन. इमेजिन करो अगर तो ये रेड वाली जीन्स जो अंदर आई हैं, इफ दे आर होमोलोगस जीन्स, इफ दे आर होमोलोगस टू सर्टन जीन्स प्रेजेंट ऑन दिस ब्लू कलर्ड बैक्टीरियल क्रोमोजोम एंड प्लस रेक ए एंजाइम ऑल्सो इज प्रेजेंट, तो क्या होगा, स्टेबिलाइजेशन ऑफ सम ऑफ द जीन्स बाय होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन. Now you can see that this bacterium has incorporated certain of some of those red genes. And one more important morphological change I would want all of you to notice over here is that this bacterium now has become capsulated. So this is the capsule. You can see this halo, kind of a yellowish halo around this bacterium. This is nothing but the capsule. इसका मतलब क्या हुआ कि भाई ये जो red वाली genes थी ना, these were the genes for the capsule. So ये चाहे और भी दूसरी जीन्स भी हो सकती हैं इस रेड वाले पोर्शन में, बट ऑब्वियसली वन ऑफ द जीन्स विच वॉज प्रेजेंट इन दैट रेड पीस ऑफ DNA वॉज द वन विच एनकोडेड फॉर द कैप्स्यूल. अब जब कैप्स्यूल एक्सप्रेस हो रहा है, हम इस बैक्टीरियम को क्या बोलेंगे, स्मूथ, दैट इज एनकैप्सुलेटेड या कैप्सुलेटेड कुछ भी बोल सकते हो, एंड हेंस पैथोजेनिक स्ट्रेन ऑफ स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया. इज दिस क्लियर एवरीवन? Is this clear? Please give a shout out in the chat box. If you have any doubts, please feel free to ask. So, हम क्या देख रहे हैं कि ये bacterium transform हो गया. क्या transformation आया, क्या life change आया इसकी जिंदगी में ये हुआ कि पहले नहीं था इसके पास कैप्सूल, अब आ गया है. अब जब ये कैप्सूल आ गया है तो इस ऑर्गेनिज्म को ज्यादा virulent या खतरनाक बना देगा for human beings, है ना. अब यहाँ पे कोई बैक्टीरिया डिवाइड वगैरह कुछ नहीं कर रहा है, बस बगल में पड़ोस में कोई बैक्टीरियम, दूसरा बैक्टीरियम मर गया था जिसकी जो जीन्स थी बाय चांस ऐसी थी कि वो होमोलॉजी शो कर रही थी विद द ब्लू कलर जीन्स ऑफ दिस बैक्टीरियम विच ऑल्सो बाय द वे वॉज एक्सप्रेसिंग दिस रेक ए प्रोटीन. सो दोनों कंडीशन विच आर नीडेड फॉर होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन वर सेटिस्फाइड एंड हेंस द जीन्स वर इनकॉर्पोरेटेड एंड द एंड रिजल्ट वॉज दैट वी गॉट अ कैप्सुलेटेड स्ट्रेन और अ विरुलेंट स्ट्रेन. ठीक है, ऑल राइट. सो अब देखो, अब ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट क्या था. अब मान लो हम जो एक नॉन विरुलेंट या रफ स्ट्रेन होता है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया न्यूमोकोकस का, अगर वो माउस में इंजेक्ट करेंगे तो क्या होगा, अगर रफ या दैट इज नॉन विरुलेंट, मतलब कि नॉन कैप्सुलेटेड, दिस इज नथिंग बट दी नॉन कैप्सुलेटेड स्ट्रेन हम इंजेक्ट करेंगे माउस में, तो ऑब्वियसली वो द माउस इज गोइंग टू लिव ऑन, क्योंकि कैप्सूल मोस्ट इंपॉर्टेंट विरुलेंस फैक्टर है, मैंने बोला है ना. अब नेक्स्ट, तो दिस इज सिनेरियो नंबर 1.
देन ग्रिफिथ डिड वॉट सर, ग्रिफिथ इंजेक्टेड विरलेंट. तो विरलेंट स्ट्रेन को यहाँ पे देखो, नोटिस कीजिए, दिस इज नथिंग बट द कैप्सूल और इस खतरनाक या डेंजर वाले ऑर्गेनिज्म को रेड दिखाया. रेड से प्लीज ये मत सोचना कि ये ग्राम नेगेटिव है, नहीं नहीं, उन्होंने बस डेंजर दिखाने के लिए इस डायग्राम में आई सपोज रेड कलर यूज कर लिया है, राइट. तो इसको जब इंजेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली ये तो खतरनाक है ना, विरलेंट है, तो ये माउस मर जाएगा अनफॉर्चुनेटली, द माउस विल डाई. ठीक है, दिस वॉज द सेकेंड यू नो सेट ऑफ एक्सपेरिमेंट. थर्ड सेट ऑफ एक्सपेरिमेंट में सर ग्रिफिथ डिड वॉट, उन्होंने क्या किया, उन्होंने हीट की सहायता से स्मूथ स्ट्रेन ऑफ निमोकोकस, मतलब कि कैप्सुलेटेड स्ट्रेन को ना मार दिया, फिर इस मरे हुए स्ट्रेन को इंजेक्ट किया. अब क्या होगा, अब भी माउस जिंदा रहेगा, है ना. पैथोजेनिक स्ट्रेन को जब हमने इनएक्टिवेट कर दिया या मार दिया हीट से, उसको भी इंजेक्ट करेंगे तो फिर वो क्या ही कर लेगा, वो तो मर चुका है, इनएक्टिवेट हो चुका है, राइट. अब कहानी में ट्विस्ट, चौथा एक्सपेरिमेंट जो उन्होंने किया, अब देखो उन्होंने क्या किया था, लुक एट दिस. रफ स्ट्रेन मतलब कि नॉन कैप्सुलेटेड, एनसी मतलब नॉन कैप्सुलेटेड स्ट्रेन को लिया और उसको मिक्स कर दिया, मतलब उन्होंने बेसिकली मान लो एक सिरिंज ली, उसमें रफ स्ट्रेन भी भर लिया और उसमें हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन भी ले लिया. तो रफ स्ट्रेन को यहाँ ब्लू से दिखाया है और हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन को ऐसे स्टार शेप दिखाया है. जब उन्होंने ये इंजेक्ट किया तो उन्होंने ये पाया कि अनफॉर्चुनेटली द माउस डाइड, द माउस डाइड. इसका मतलब क्या, इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है, गड़बड़ क्या हुई थी, श्योरली दिस यू विल रीड इन योर सेकेंड MBBS ऑल्सो, है ना. तो भाई गड़बड़ क्या है, कौन मुझे बताएगा यहाँ, अगर अगर ओके श्योरली यू आर सेइंग इट, तो 12th की याद आ गई, तो कैन यू टेल मी यहाँ पे क्या गड़बड़ है, और एनीबडी एल्स वुड वॉन्ट टू वॉलेंटियर. यस यस निर्मल मल्होत्रा, एनी वन कैन वॉलेंटियर, इसमें क्या गड़बड़ है, या मैं ही बता दूं. नोबडी नोज, चलो लेट मी ओनली टेल यू. ये देखो भाई, देखो गड़बड़ तो ये हुई ना कि हमने क्या किया, हमने लिया था रफ स्ट्रेन, ठीक है, रफ स्ट्रेन लिया प्लस उसको मिक्स कर दिया हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन को. जब हमने अकेले रफ स्ट्रेन इंजेक्ट किया था तो माउस बच गया था, मरा नहीं था. जब हमने हीट किल्ड अकेले दिया था, इंडिविजुअली दिया था, तो भी माउस बच गया था, लेकिन जब हमने दोनों का मिश्रण दिया, माउस को में इंजेक्ट किया, तो माउस डाइड. इसका मतलब क्या, आपको नहीं लगता कि ये जो लाइव रफ स्ट्रेन हमने दिया, इट गॉट ट्रांसफॉर्म्ड, कैसे, इसने क्या ट्रांसफॉर्मेशन हुई थी, दिस लाइव रफ स्ट्रेन इनकॉर्पोरेटेड व्हाट, इट इनकॉर्पोरेटेड द जीन फॉर द कैप्सूल फ्रॉम द हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन, दिस वाज नथिंग बट ट्रांसफॉर्मेशन. समझ में आया, श्योर डिड यू गेट इट, ये डिड यू गाइस गेट दिस. तो गड़बड़ ये थी कि जब चौथे सिनेरियो में जो रफ स्ट्रेन था, जो जिंदा था ना, उसने क्या ले लिया, उसने वही सेम प्रोसेस जो अभी मैंने आपको बताया, ये वाला प्रोसेस. तो ये समझ लो बिल्कुल इस प्रोसेस में, ये मान लो ये ऑब्वियसली हमारा रफ स्ट्रेन था, है ना, तो इसने इसके बगल में कौन है, मतलब जो बैक्टीरियम मर गया था ना, तो उसके डेड डीएनए को इनकॉर्पोरेट करके खुद ये विरलेंट बन गया, पैथोजेनिक बन गया, और यही गड़बड़ थी. ठीक है, तो दिस वॉज डिस्कवर्ड बाय सर ग्रिफिथ, राइट. सो ट्रांसफॉर्मेशन वॉज डिस्कवर्ड बाय सर ग्रिफिथ एंड ट्रांसफॉर्म इन फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इट वॉज डिस्कवर्ड इन न्यूमोकोकस, है ना. तो ट्रांसफॉर्मेशन इज सीन इन कौन कौन से बैक्टीरिया, रिमेंबर नंबर वन ऑफकोर्स स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ऑल्सो नोन एज न्यूमोकोकस, देन सर्टन स्पीशीज ऑफ हेमोफिलस, ठीक है, देन बैसिलस,
नेसीरिया एंड ऑल्सो एसीनेटोबैक्टर, एसीनेटोबैक्टर. ठीक है, तो ट्रांसफॉर्मेशन इज सीन इन ऑल दीज मेडिकली सिग्निफिकेंट बैक्टीरिया. ऑल राइट, सो दिस इज अबाउट ट्रांसफॉर्मेशन. जिंदगी में कुछ चेंज आया, बैक्टीरिया की लाइफ में कुछ चेंज आ गया, है ना. चलो अब आगे बढ़ते हैं. सो दिस इज द वेरी फर्स्ट मेथड ऑफ हॉरिजॉन्टल जीन एक्सचेंज इन बैक्टीरिया. द नेक्स्ट आई एम गोना टॉक अबाउट, द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हॉरिजॉन्टल मेथड ऑफ जीन एक्सचेंज आई एम गोना टॉक अबाउट इज कॉन्जुगेशन. उससे पहले कॉन्जुगेशन को समझने के लिए हम पहले इसको देखेंगे. अब प्लाज्मिड मैंने बता दिया कि क्या होता है. प्लाज्मिड इज नथिंग बट समझ लो एक्स्ट्रा करेंसी, एक्स्ट्रा पैसा, एक्स्ट्रा मतलब प्रिविलेज. तो जिन बैक्टीरिया के पास होता है प्लाज्मिड, उनकी तो ऐश है, क्योंकि वो फिर नए नए प्रोटीन्स, अलग अलग प्रकार के प्रोटीन्स बना सकते हैं. अब एक स्पेशल काइंड ऑफ प्लाज्मिड आता है जिसको बोलते हैं एफ प्लाज्मिड, ठीक है, ऑल्सो नोन एज फर्टिलिटी फैक्टर. फर्टिलिटी फैक्टर जो कि इस प्रकार से दिखता है, दिस इज एन ओवर सिंप्लीफाइड डायग्राम. ठीक है, दिस इज एन ओवर सिंप्लीफाइड डायग्राम. तो बेसिकली लाइक ऑल प्लाज्मिड्स हेयर ऑल्सो, आई मीन दिस प्लाज्मिड ऑल्सो इज अ डबल, इज अ डबल स्ट्रैंडेड यू नो डीएनए मॉलिक्यूल. शौर्य कैन यू प्लीज कनेक्ट विद मी ऑन दिस यू नो आफ्टर द क्लास, क्या मैं टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन मैं ये बता दूंगी. ठीक है, अभी अभी चलो इसको हम समझते हैं, इसको हम अच्छे से पढ़ते हैं. ठीक है, यू कैन गिव यूएसएमली यू नो स्टेप वन वंस यू आर प्रिपेयर्ड फॉर इट ऑल द सब्जेक्ट्स. अगर आपने यू वर्ल्ड कर लिया, आपने एनबीएमई, आपने एनबीएमई वाले यू नो टेस्ट वगैरह सब दे दिए, ठीक है. सो ठीक है, अभी हम इसको पढ़ते हैं. डोंट वरी, आई विल सॉल्व योर क्वेरी यू नो लेटर ऑन. यू कैन डीएम मी ऑन इंस्टाग्राम, और अगर क्लास के इसके बाद टाइम मिलता है तो मैं यहीं बता दूंगी. चलो कमिंग बैक टू द टॉपिक, एफ प्लाज्मिड या फर्टिलिटी फैक्टर डबल स्टैंडर्ड है. अब इसमें आई वुड वॉन्ट यू ऑल टू नोटिस अ फ्यू इंपॉर्टेंट यू नो रीजन्स. लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम ये देख रहे हैं, तो बेसिकली प्लाज्मिड है क्या, उसमें जीन्स ही और है क्या, है जीन्स ही हैं. तो एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ जीन्स होती हैं, आई मीन उनको बोलते हैं ट्रा ओपरॉन. इट इज कॉल्ड बहुत सारी जीन्स ट्रा ओपरॉन, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट जीन्स आर द वंस विच एनकोड फॉर सेक्स पाइलस, विच आर द प्रोटीन्स, विच आर अ काइंड ऑफ प्रोटीन्स एंड द डी एन ए मेटाबॉलिज्म वगैरह वगैरह. तो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ना हमारे को ये याद रखना है कि यहाँ पे जो ट्रा ओपरॉन है, इट एनकोड्स फॉर बेसिकली सेक्स पाइलस, विच इज़ अ ट्यूब लाइक प्रोजेक्शन. अभी उसके बारे में थोड़ी और बात करेंगे, ठीक है. तो दिस इज गोइंग टू फॉर्म अ ब्रिज, ब्रिज विद दी अदर बैक्टीरिया, विद दी अदर बी फॉर बैक्टीरिया, ठीक है ना. अब देखो, अब यहाँ पे आप देख रहे हो ओ आर आई वी, मतलब ओरिजिन ऑफ वेजिटेटिव रेप्लीकेशन. तो बेसिकली मतलब अगर ये प्लाज्मिड को रेप्लीकेट करना है, मैंने शुरू में बोला था ना प्लाज्मिड्स आर ऑटोनोमस सेल्फ रेप्लीकेटिंग एंटिटीज या यूनिट्स, तो रेप्लीकेट करने के लिए ये वाला एरिया या रीजन इंपॉर्टेंट है. ऐसे बोलते हैं ओरिजिन ऑफ वेजिटेटिव रेप्लीकेशन. मोस्ट वेलकम शौर्य, थैंक यू. ठीक है, उसके बाद ओ आर आई टी क्या है, ठीक है. ओरी से अब वो मत सोचना जो आजकल इंटरनेट पे सेंसेशन है ना, ओरी, दिस इज नॉट ओरी. तो हमारे लिए ओ आर आई क्या है भाई, ओरिजिन है, ठीक है, ओरिजिन, ठीक है, ओरिजिन. ओ आर आई टी क्या है, ओरिजिन ऑफ ट्रांसफर. अब नाउ सी गाइस दिस वेरी वेरी केयरफुली प्लीज. तो यहाँ पे ना, अब डायग्राम को सिंपल रखने के लिए हमने बस दो सर्कल बना दिए, एक्चुअली में तो ये इंटरवाइंड है, राइट. तो और ओ आर आई टी या ओरिजिन ऑफ ट्रांसफर से मतलब ये है कि इस डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल में से एक में ऐसे कैंची अगर हम मार दें, कट लगा दें, सो अ सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक यहाँ पे होगा, ठीक है, अ सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक होगा, एंड दिस इज वेयर द ट्रांसफर ऑफ द सिंगल स्ट्रैंड बिगिंस. तो मान लो एक सिनेरियो है कि भाई एक बैक्टीरियम में ना एक ये वाला प्लाज्मिड है, एफ फैक्टर या एफ फर्टिलिटी प्लाज्मिड है, हमने उस प्लाज्मिड को ट्रांसफर करना है एक पड़ोसी बैक्टीरियम में जिस बेचारे के पास नहीं है. तो ये ट्रांसफर करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो होनी चाहिए, वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स टू हैपन इज अ कट should happen in one of the two strands of this plasmid, and where this cut occurs, that region is called as ORIT or origin of transfer. ठीक है, the other strand will remain and it's quickly restored. अभी हम थोड़ी देर में इसके बारे में देखेंगे, ठीक है. तो basically अभी ये याद करो बस कि ORIT वो area है जहाँ पे कट लगेगा, right?
ठीक है. एंड देन इंसर्शन सीक्वेंस. शुरू में जब मैंने आपको साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन बताया था ना कि वो सर्कुलर जो डीएनए मॉलिक्यूल था, जो प्लाज्मिड था बेसिकली, रेड कलर में देखा था, तो वो उसका दरवाजा मैंने बताया था, तो वो बेसिकली दिस इज नथिंग बट दैट दरवाजा ओनली और इंसर्शन सीक्वेंस है ना. सो दिस इज, तो इंसर्शन सीक्वेंस इज वेयर द साइट स्पेसिफिक इंटीग्रेशन में इंटीग्रेट द फर्टिलिटी फैक्टर इन टू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम टू क्रिएट एचएफआर सेल. ये भी सब बताऊंगी आगे, ठीक है. The take home message from this very slide is that you should be familiar with this special kind of plasmid known as F plasmid or fertility factor. इसमें ट्रा ओपरॉन होता है, इसमें ORIV origin of मतलब vegetative replication नाम की एक चीज होती है, इसमें ORIT होता है और इसमें ऐसे insertion sequences होते हैं, ठीक है. Is this clear? All right. तो चलो विद दिस बैकग्राउंड हम आगे बढ़ते हैं. अब देखो नाउ सम डेफिनेशंस. अब जो बैक्टीरिया के पास ऐसा प्लाज्मिड होता है एफ फैक्टर या एफ प्लाज्मिड या फर्टिलिटी फैक्टर ना, जैसे ये वाला रहा, तो यहाँ पे हमने ट्रा लेबल कर दिया. अब बस आपको ये बताने के लिए कि हम ये कौन सा प्लाज्मिड है, एफ प्लाज्मिड, ठीक है. तो जिनके पास ये होता है उसको बोलते हैं एफ प्लस या डोनर या मेल बैक्टीरिया. एंड अगर आप इंपॉर्टेंट एक यू नो मॉर्फोलॉजिकल यू नो फीचर देखो, व्हाट इज दिस, सो दिस इज अ ट्यूब लाइक प्रोजेक्शन, दिस इज नथिंग बट द सेक्स पाइलस. अगर आपको याद हो मैंने बताया था ट्रा ओपरॉन के ऊपर कुछ जीन्स होती हैं विच एनकोड फॉर अ ट्यूबुलर यू नो अ ट्यूबुलर प्रोजेक्शन विच अराइजेस फ्रॉम द सर्फेस ऑफ दिस बैक्टीरियम, इसको बोलते हैं सेक्स पाइलस, ठीक है. देन जो बैक्टीरिया के पास ये नहीं होता उन्हें क्या बोलोगे, एफ माइनस बोलेंगे या रेसिपिएंट. रेसिपिएंट मतलब कि कुछ रिसीव करेगा. ये क्या रिसीव करेगा, अगर इसको मौका मिलता है कि इसके अगल बगल में पड़ोस में कोई एफ प्लस बैक्टीरियम प्रेजेंट है तो उनसे ये प्लाज्मिड ले सकता है, रिसीव कर सकता है, और इसको इसलिए बोलते हैं रेसिपिएंट बैक्टीरियम, या फिर इसको फीमेल बैक्टीरियम भी बोल देते हैं, ठीक है. सो दिस इज गाइज वेरी वेरी प्रिमिटिव. अदरवाइज यू नो बैक्टीरिया में ऐसे यू नो जेंडर मेल फीमेल ऐसे कुछ नहीं होता है, बट जस्ट इन द कंटेक्स्ट ऑफ दिस वेरी प्रोसेस कॉन्ज्यूगेशन हम मेल या फीमेल बैक्टीरिया बोल देते हैं, राइट. अब देखो एच एफ आर का क्या मतलब हुआ, एच एफ आर का मतलब है हाई फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन, ठीक है. अब मान लो अब इसी बैक्टीरियम की बात कर लेते हैं, ये इस वाले बैक्टीरियम में क्या हुआ, ये अभी प्लाज्मिड तो आप अलग से देख रहे हो, ये अपने दोनों अपने अपने रास्ते में है, कोई इंटरफेयर नहीं कर रहा. अगर ये गोल लाल ये मरून कलर वाला जो प्लाज्मिड है अगर ये ऐसे चिपक जाता इंसर्ट कर देता है अपने आप को इनटू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम, इंसर्ट ये कैसे करेगा क्योंकि इसके पास इंसर्शन सीक्वेंस है. तो अब ये वाला ये यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे प्लाज्मिड अब हिस्सा बन गया, पार्ट बन गया, पोर्शन बन गया ऑफ द बैक्टीरियल क्रोमोसोम. इसको हम बोलेंगे एच एफ आर, हाई फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन या हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेंट. अब क्यों बोलते हैं अभी थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, ठीक है. सो प्लीज कीप दिस इन माइंड. नाउ वी आर गोइंग टू सी, नाउ लुक एट दिस, नाउ वी आर गोइंग टू सी सर्टन यू नो सर्टन काइंड ऑफ मीटिंग्स दैट इज क्रॉसेस बिटवीन एफ प्लस एंड एफ माइनस सेल. नाउ यू नो वॉट इज मेंट बाय एफ प्लस, वॉट इज मेंट बाय एफ माइनस. नाउ लेट मी जूम द पिक्चर. तो ये रहा हमारा F प्लस सेल जिसके पास क्या है, ये F फैक्टर या फर्टिलिटी फैक्टर या फर्टिलिटी प्लाज्मिड, ठीक है. तो इसमें शो कर रखा है टी आर ए ओ आर आई टी ओरिजिन ऑफ ट्रांसफर है ना. बैक्टीरियल क्रोमोसोम ब्लू कलर से शो किया हुआ है, उसमें ए प्लस बी ए प्लस यू नो बी प्लस सी प्लस डी प्लस ये सारी जीन्स हैं, ए प्लस बी सी प्लस डी, ठीक है, वट एवर इट इज. एंड बिकॉज प्लाज्मिड एफ प्लाज्मिड इज प्रेजेंट इन दिस बैक्टीरियम, इट एनकोड्स फॉर दिस ट्यूबुलर प्रोजेक्शन कॉल्ड एज सेक्स पाइलस. अब इसके बगल में कौन प्रेजेंट है, दिस एफ माइनस सेल और द रेसिपिएंट सेल है ना. तो क्या होगा, अब ये सेक्स पाइलस, अब सेकेंड डायग्राम में देखो, सेकेंड डायग्राम में दिस सेक्स पाइलस इज गोइंग टू फॉर्म अ ब्रिज, a bridge between these two bacteria. This is nothing but conjugation tube. This is nothing but conjugation tube. So अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, conjugation के बारे में पढ़ रहे हैं. तो conjugation देखो, C से conjugation, C से सोचो contact. तो दो bacteria में पहली बात तो contact हो पा रहा है because of this bridge. Bridge कहाँ से आया, bridge बना sex pylus से जो जाके attach हो गया to the recipient bacterium और female bacterium. तो अब क्या होगा, अब हम याद करेंगे जो हमने थोड़ी देर पहले अभी सीखा था कि जो हमारा ये F factor है ना, F factor इसके ऊपर क्या था, एक ORIT था origin of transfer है ना. तो one of the two strands में एक cut होगा, तो एक strand इस वाले bacteria में चला जाएगा as shown by this arrow, ठीक है, shown by this arrow. अब इसका मतलब यहाँ पे जो हमारा F plus cell है उसके बाद एक एक strand बच गया. अगर मैं इसको ऐसे बताऊँ
गाइज दिस इज एन ओवर सिंप्लीफाइड डायग्राम. तो अगर ये ग्रीन कलर का मैं प्लाज्मेट बना रही हूँ, ठीक है, ये मान लो डबल स्टैंडर्ड था ऐसे. तो अगर इसमें एक अगर हम कट लगा देंगे तो क्या होगा, छोटे वाला तो ऐसे ही रहेगा, तो बड़े वाला मान लो ऐसे कनेक्शन है इस तरह से, ठीक है, तो बड़े वाला धीरे धीरे ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगा. ठीक है, तो इवेंचुअली क्या होगा, इवेंचुअली जो हमारा डोनर बैक्टीरियम है उसमें एक ही रह गया, है ना, एक स्ट्रैंड रह गया. बट नो वरीज, ये जो एक रह गया स्ट्रैंड, इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ऐसे सिंथेसाइज हो जाएगा, एंड जो हमारा रेसिपिएंट बैक्टीरियम था उसमें भी अब एक स्ट्रैंड आया था, है ना, वो भी अपना कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड सिंथेसाइज कर लेगा और ये फिर कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा, कॉन्जुगेशन ट्यूब ब्रेक हो जाएगी, है ना. अब देखो, तो फिर कहने का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा F प्लस था, F प्लस समझ लो कि इट इज़ वेरी रिच, बहुत पैसे हैं इसके पास, तो इसने अगर एक स्ट्रैंड दे भी दिया अपने अपने प्लाज्मिड का, जो कि बाय द वे डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल था, उसने एक स्ट्रैंड दे भी दिया तो नथिंग टू वरी, इट द कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड इज गोइंग टू बी सिंथेसाइज. तो F प्लस की डेस्टिनी वही रहेगी, मतलब कि ये अनचेंज रहेगा, लेकिन जो अभी रेसिपिएंट सेल था अब हम उसको क्या बोल देंगे, अब हम उसको भी F प्लस सेल बोलेंगे, बिकॉज इट हैज गॉट अ न्यू प्लाज्मिड बट नो न्यू बैक्टीरियल जीन्स, है ना. तो इसके पास नई जीन्स कौन सी आई, बैक्टीरियल मतलब प्लाज्मिड वाली जीन्स आ गई, लेकिन इसका जो अपना क्रोमोसोम था वो तो वैसे ही का वैसे इंटैक्ट है. तो जो F प्लस यू नो बैक्टीरियम था, जो डोनर सेल था, उसकी कोई बैक्टीरिया, उसके बैक्टीरियल क्रोमोसोम की जीन नहीं आई है, प्लाज्मिड की जीन्स लेकिन आ गई हैं. सो दिस इज द मीटिंग और क्रॉसिंग बिटवीन F प्लस एंड F माइनस सेल. इज दिस क्लियर एवरीवन? प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. क्लियर एवरीवन? यस और नो? आगे बढ़ूं? चलो आगे देखते हैं. अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था ना कि एच एफ आर का क्या मतलब हुआ, कि प्लाज्मिड जाके इंटीग्रेट कर गया अपने आप को टू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम, उसको क्या बोलते हैं, जो एच एफ आर. अब क्यों बोलते हैं, अब हमें वो समझ में आएगा. ठीक है, अब नाउ लुक एट दिस फिगर नंबर वन. हम क्या देख रहे हैं कि जो रेड कलर प्लाज्मिड है दैट हैज गॉट इंटीग्रेटेड विद द ब्लू कलर बैक्टीरियल क्रोमोसोम. तो ये दिस इज नथिंग बट द एच एफ आर, है ना, एच एफ आर. और बैक्टीरियल क्रोमोसोम की जीन जरा देखो, ए प्लस, बी प्लस, सी प्लस, डी प्लस. एंड नाउ लुक एट दिस वेरी केयरफुली, जो हमारा प्लाज्मिड है ना, उसके पास एक तो ओ आर आई टी है, मतलब ओरिजिन ऑफ ट्रांसफर. अब इसके पीछे ना इमेजिन करो, ये ओ आर आई टी इज नथिंग बट द यू नो एंजन इंजन ऑफ अ ट्रेन, एंड ये 1, 2, 7 आर द डब्बाज ऑफ द यू नो कंपार्टमेंट्स, कंपार्टमेंट नंबर 1, 2, 3, 4. तो सबसे ओ आर आई के बिल्कुल पीछे 1 है, 1 के पीछे 2, 2 के पीछे 3, लाइक दैट. तो ओ आर आई से, ओ आर आई टी से सबसे दूर जीन कौन सी है, सबसे पीछे वाला ट्रेन का डब्बा, डब्बा नंबर 7. और टी आर ए रीजन तो है ही, बिकॉज दिस इज द एफ यू नो प्लाज्मिड, राइट. अब क्योंकि ये एफ प्लाज्मिड है तो अपने सर्फेस पे से ये सेक्स पाइलस को एक्सप्रेस कर रहा है, राइट. अब इसके बगल में ये यू नो बैक्टीरियम है जिसके पास प्लाज्मिड नहीं है. अब क्योंकि ये देखो, ये सेक्स पाइलस ऐसे एक्सप्रेस हो रहा था, इसने जाके ऐसे ब्रिज बना लिया, ठीक है. तो कुछ समय के बाद, जो हमने हम डायग्राम नंबर 2 में देख रहे हैं, कुछ समय के बाद ये कॉन्जुगेशन ट्यूब या ब्रिज बन गई ऐसे, है ना. तो अब क्या होगा, ओ आर, अब ये अगेन सेम फंडा, प्लाज्मिड है ना, तो ओ आर आई टी में निक में निक मतलब कि कट लगेगा, राइट. एंड फिर एक स्ट्रैंड ऑफ द प्लाज्मिड चला जाएगा. अब ये देखो, तो ओ आर आई टी ट्रांसफर होना शुरू हो गया, और उसके सबसे नज़दीक कौन सी जीन थी, नंबर 1, उसके पीछे नंबर 2, सबसे पीछे वाली जीन कौन सी है, नंबर 7, राइट. तो किसके चांसेस, कौन सी जीन्स के ट्रांसफर होने के चांसेस ज़्यादा हैं, ऑब्वियसली जो ओ आर आई टी से नज़दीक होगी, मतलब कि फॉर एग्जाम्पल ट्रेन का डब्बा नंबर 1 and 2 आर मोर लाइकली टू बी ट्रांसमिटेड देन द पीछे वाले कंपार्टमेंट्स, मतलब कि कंपार्टमेंट्स 5, 6, 7 वगैरह वगैरह. इसी प्रकार से अब देखो, 7 के पीछे कौन सी बैक्टीरियल जीन्स थी, ए प्लस. तो ए प्लस सबसे नज़दीक हो गया ना ओ आर आई टी से, बी प्लस उससे भी पीछे है, तो देर आर हायर चांसेज ऑफ ट्रांसफर ऑफ दीज बैक्टीरियल जीन्स रादर देन सी एंड डी. इज दिस क्लियर एवरी वन?
Let me know, guys, if this is clear or not. You want me to repeat anything? I will happily repeat it. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. तो नाउ डायग्राम नंबर थ्री. अब क्या होगा, अब देखो ये कुछ टाइम के बाद ना ये ब्रिज ब्रेक हो जाएगा. सो ब्रिज ब्रेक्स यूजली क्या होता है ना, द ब्रिज यूजली इज गोइंग टू ब्रेक बिफोर द ट्रांसफर ऑफ दिस एंटायर थिंग. मतलब कि पूरा का पूरा यू नो द ओ आर आई टी और उसके पीछे जो जितनी भी सारी हमारी ब्लू कलर की मेटेरियल जीन्स हैं, ए प्लस सी बी प्लस सी प्लस डी प्लस, यूजली ना सारी की सारी जीन्स ट्रांसफर थ्योरेटिकली तो हो सकती हैं लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता बिकॉज ये ब्रिज ब्रेक कर जाता है. तो मान लो ये इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ब्रेक हुआ जब जब ये हमारा जो रेसिपिएंट बैक्टीरियम था ना, रेसिपिएंट बैक्टीरियम अक्वायर कर गया कौन कौन सी जीन्स, ओ आर आई टी और उसके पीछे कौन सी थी, 1 से लेकर 7 तक जो यहाँ पे शो नहीं कर रखा, फिर ए प्लस बी प्लस सी प्लस आ गई. ठीक है, डी नहीं आई, डी वाली जीन नहीं आई बिकॉज वो सबसे पीछे थी. बिफोर डी प्लस जीन कुड बी ट्रांसफर्ड द ब्रिज गॉट ब्रोकन ऑफ. ठीक है, तो अब क्या हो गया, अब देखो जो हमारा जो डोनर सेल था एच एफ आर सेल वो तो अनचेंज्ड है, उसका तो कुछ नहीं बिगड़ा, कुछ भी नहीं गया, उसने कुछ लूज नहीं किया. लेकिन जो हमारा रेसिपिएंट सेल था जिसको हमने F- बोला था वो अभी भी F- ही है. क्यों, अभी भी कौन सा, उसके पास प्लाज्मिड पूरा का पूरा आ गया, पूरा का पूरा नहीं आया उसके पास. ठीक है, उसके पास बस प्लाज्मिड की कुछ ही जीन्स आई हैं जो यहाँ पे देख लो ना आप. सो दीज आर ओनली सम ऑफ द जीन्स ऑफ द प्लाज्मिड एंड नॉट द एंटायर प्लाज्मिड, राइट. सो दिस इज स्टिल F- सेल बट इट हैज गॉट नाउ न्यू बैक्टीरियल जीन्स A प्लस एंड B प्लस, न्यू बैक्टीरियल जीन्स A प्लस एंड G प्लस. नो सेक्स चेंज का मतलब है इट स्टिल इज F माइनस क्योंकि पूरा प्लाज्मिड आया ही नहीं है. अब ध्यान से प्लीज लिसन टू मी. अब क्या हम यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज देख रहे हैं, देखो जो जीन्स आई थी ना, कौन कौन सी जीन्स आई थी इसमें देखते हैं. ये वाली जीन्स आई थी, ये वाली A प्लस B प्लस C प्लस जो कि ब्लू कलर में है, स्काई ब्लू कलर में, राइट. अब ये आप देख रहे हो दीज आर होमोलोगस टू वॉट, A माइनस B माइनस C माइनस, राइट. अब बिकॉज दीज जीन्स आर होमोलोगस सम ऑफ द जीन्स गॉट यू नो गॉट एक्सचेंज. लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इन्होंने दिखाया कि भाई ए प्लस यू नो और बी प्लस एक्सचेंज हो गई. सो दिस इज नथिंग बट होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन. इज दिस क्लियर एवरी वन? सो दैट इज वाई हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेशन का मतलब यही है कि जो ऑरिजिन ऑफ ट्रांसफर के बिल्कुल नियरेस्ट जो जीन्स होंगी, चाहे वो प्लाज्मिड की अपनी खुद की जीन हो और या बैक्टीरियल की बैक्टीरिया के क्रोमोजोम की जीन हो, उनके ट्रांसफर होने के चांसेस मैक्सिमम रहते हैं, सबसे अधिक रहते हैं. ठीक है, इज दिस क्लियर एवरी वन? अब देखो हमने एफ हम लोगों ने एफ फैक्टर या यू नो फर्टिलिटी फैक्टर तो देख ही लिया. देन देयर इज अनदर इम्पॉर्टेंट काइंड ऑफ यू नो अनदर इम्पॉर्टेंट टाइप ऑफ प्लाज्मिड, उसे बोलते हैं हम आर फैक्टर. सो आर फैक्टर इट इज ऑल्सो नोन एज वॉट, इट इज ऑल्सो नोन एज रिमेंबर द रेजिस्टेंस फैक्टर. एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस आजकल एक हेडेक है, बहुत ही रैम्पेंट या यू नो प्रेवलेंट है. तो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट रीजन्स बिहाइंड इट इज द प्रेजेंस ऑफ स्पेसिफिक काइंड ऑफ प्लाज्मिड्स जो आर नोटोरियस या बदनाम फॉर कैरिंग द जीन्स फॉर रेजिस्टेंस टू अ वैरायटी ऑफ एंटीबायोटिक्स, एंड सच प्लाज्मिड्स आर नोन एज आर फैक्टर या रेजिस्टेंस फैक्टर्स. सो दिस इज अ प्लाज्मिड. सो दिस इज अ प्लाज्मिड विद टू कॉम्पोनेंट्स. इसके ना दो कॉम्पोनेंट्स होते हैं, और कौन कौन से हैं वो कॉम्पोनेंट्स रिमेंबर. एक तो होता है इसका कॉम्पोनेंट आर टी एफ, दिस इज नथिंग बट RTF stands for resistance transfer factor. ठीक है, resistance transfer factor plus दूसरे components होते हैं R determinants. ये multiple हो सकते हैं, multiple. तो हालांकि हम बोल रहे हैं कि दो components होते हैं, मतलब strictly speaking दो प्रकार के components. एक तो हो गया resistance transfer factor, इसके नाम से क्या पता चल रहा है, इसके नाम में आ रहा है transfer. ठीक है, तो basically this RTF resistance transfer factor basically it is responsible for what? It is responsible for the remember conjugational transfer. जो हमने F plasmid में नहीं देखा कि F plasmid has got genes to which encode for the formation of the sex phallus, तभी वो bridge बनेगा. तो basically अगर तो you know R factor नाम के plasmid को हमने transfer कराना है एक fellow bacterium में, तो हमारे को RTF की जरूरत पड़ेगी. तो resistance transfer factor अगर ये नहीं होगा तो bridge नहीं बन पाएगा. Then so this is the first component. दूसरा जो component होता है R determinants. So R determinants basically are nothing but the genes, and there could be one or multiple genes
resistance, and every such gene encodes for resistance to one kind of antibiotic. ठीक है, one kind of antibiotic. तो कभी कभी क्या होता है ना, कभी कभी जैसे मैंने बोला R factor, इसको हम दोबारा से लिखते हैं, R factor is equal to, देखो RTF plus छोटा R determinants, छोटा R determinants. कभी कभी क्या होता है ना, this RTF and R determinants may dissociate इन द बैक्टीरियम. ठीक है, मतलब कि मान लो ये एक बैक्टीरियम है, ये है तो एक बी फॉर बैक्टीरियम. इसमें अगर मैं लाइट और डार्क ग्रीन कलर्स यूज करूं, ये लाइट ग्रीन हो गया हमारा और ये डार्क ग्रीन हो गया. ठीक है, सो इमेजिन करो कि हमारा जो आरटीएफ है दैट इज द डार्क ग्रीन वाला कॉम्पोनेंट और आर डिटर्मिनेंट्स ये ग्रीन वाले हैं. अगर मान लो ये डिसोसिएट हो जाते हैं इसी बैक्टीरियम के अंदर, अगर ये ऐसे ना डिसोसिएट हो गए, अब ये बैक्टीरियम उदास हो गया. उदास इसलिए हो गया क्योंकि ये कॉम्पोनेंट सब डिसोसिएट हो गए, तो अपने फेलो बैक्टीरियम की हेल्प नहीं कर सकता. क्यों? क्योंकि जब ये डिसोसिएट हो जाएंगे ना, तो रेजिस्टेंस ट्रांसफर फैक्टर कौन सा है, ये वाला डार्क ग्रीन वाला. तो डार्क ग्रीन जब नहीं होगा, अलग हो जाएगा लाइट ग्रीन से, लाइट ग्रीन इज नथिंग बट द आर डिटर्मिनेंट्स. तो ये आर डिटर्मिनेंट्स लाइट ग्रीन वाले फेलो बैक्टीरियम को ट्रांसफर नहीं हो पाएंगे. Is this clear, everyone? So this is another kind of plasmid. ठीक है, so guys, that's about conjugation. अब the third one, the third method of horizontal gene exchange is known as transduction. अब उसको समझने के लिए पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि bacteriophages क्या होते हैं. So bacteriophages, also simply known as phages, these are nothing but the viruses. These are nothing but the viruses which attack bacteria. Viruses which attack bacteria. So bacteria ki bhi life itni easy nahi hai. Bacteria can still be can be attacked. Obviously, bacteria have to face so many antibiotics, antibiotic resistance enzymes वगैरह वगैरह. I mean antibiotic resistance enzymes तो खैर उनके फायदे की बात है. सो बैक्टीरिया जो हम बोलते हैं कि सबसे टाइनीएस्ट ऑफ दी माइक्रोब्स हैं जो हमें अटैक करते हैं, बैक्टीरिया देमसेल्स कैन बी अटैक्ड बाय वायरसेस. वायरसेस को हम पर से ऑब्वियसली ऑर्गेनिज्म नहीं बोलते, बिकॉज वायरसेस आर नॉट सेल्स, दे आर नीदर लिविंग नॉर नॉन लिविंग, राइट. तो बैक्टीरियोफेजेस या फेजेस आर द वायरसेस विच अटैक बैक्टीरिया, एंड ये कुछ इस प्रकार के दिखते हैं, राइट. तो इनके पास एक हेड होता है, हेड कॉलर टेल. तो बेसिकली ना दीज फाजेस ऑल्सो हैव गॉट अ जीनोम, इट कुड बी डीएनए और आरएनए. यू ऑल नो दैट एज अ रूल वायरसेस हैव गॉट व्हाट, वायरसेस हैव गॉट ईदर डीएनए और आरएनए, नेवर बोथ. सो कीपिंग इन माइंड दिस जनरल रूल, बैक्टीरियोफेजेस ऑल्सो बींग वायरसेस हैव गॉट ईदर डीएनए और आरएनए. मोस्ट ऑफ द मेडिकली सिग्निफिकेंट फाजेस विच हैव बीन स्टडीड आर द फाजेस विच हैव गॉट डीएनए एज द जीनोम. ठीक है, डीएनए हैज द जीनोम, सो इट लुक्स समवॉट लाइक दिस. ऑलराइट, सो बेसिकली ये जो द हेड कॉलर एंड टेल इस तरह से देख रहा है, सो दिस इज दिस हेड, दिस इज नथिंग बट द कैप्सिड. कैप्सिड इज गोइंग टू सराउंड व्हाट, कैप्सिड इज गोइंग टू सराउंड द द जीनोम ऑफ दिस बैक्टीरियोफाज और द फाज. ठीक है, देन इट अ वेरी गुड एनालॉजी ऑफ दिस फॉर दिस फाज इज अ स्पाइडर, है ना. तो क्या होगा, जब ये फाज बैक्टीरियम को अटैक करेगा, अटैक कैसे करेगा, इट विल अटैच टू द बैक्टीरियम विद हेल्प ऑफ इट्स लॉन्ग टेल फाइबर्स लाइक दिस, जो यहाँ पे ऐसे दिखाया गया है, राइट. इट इज नोन एज अडसॉर्प्शन और अटैचमेंट. तो बैक्टीरियम के सरफेस पे आके जब ये बैक्टीरियोफाज या ये वाला वायरस चिपक जाएगा, तो अंदर ये क्या इंजेक्ट करेगा, अंदर ये अपना जीनोम, लाइक फॉर एग्जाम्पल इस डायग्राम में हम देख रहे हैं इट्स अ डीएनए फाज, तो अंदर ये अपना जीनोम या डीएनए को इंजेक्ट करेगा, राइट. इज दिस क्लियर, यहां तक क्लियर है, आगे बढ़ूं. नाउ दिस इज अ वेरी गुड इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक पिक्चर ऑफ दीज आर द फाजेस, ऑल ऑफ दीज आर व्हाट, दीज आर नथिंग बट द फाजेस एंड दिस इज नथिंग बट द बैक्टीरियम, दिस इज नथिंग बट द
बैक्टीरियम, ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक पिक्चर है, तो यू कैन सी दीज फाजेस डेकोरेटिंग देमसेल्व्स ऑन द सर्फेस ऑफ दिस यू नो बैक्टीरियम. तो इस प्रकार से ये दिखता है. अब देखो फाजेस भी ना दो प्रकार के होते हैं. फाजेस ऑल्सो आर ऑफ यू नो टू टाइप्स. एक तो होते हैं बड़े ही यू नो क्या कहते हैं वायलेंट टाइप के फाजेस, उनको बोलते हैं लाइटिक फाजेस. अभी हम मैं बताऊंगी लाइटिक का क्या मतलब है. तो लाइटिक फाजेस बेसिकली मतलब लाइटिक साइकिल अभी हम देखेंगे. लाइटिक फाजेस अभी के लिए समझ लो कि बेसिकली दे अटैक अ बैक्टीरियम, दे अटैक अ बैक्टीरियम, दे मल्टीप्लाई एंड देन द डॉटर फाजेस, द डॉटर फाजेस आर रिलीज्ड via lysis of the bacterial cell, lysis of the bacterial cell. ठीक है, ये तो हो गए lytic. नाम से ही पता चल रहा है कि भैया lysis हो रहा है किसी चीज का. किसका lysis? bacterial cell का lysis. अब इसको देखते हैं हम like this. तो lytic phage ऐसे होता है, look at this. तो just like ये समझ, ये दिखने में एक spider जैसा लग रहा है ना. तो ये रहा इसका ये capsid. कैप्सिड इज नथिंग बट द प्रोटीनेशियस यू नो कोट. अंदर ये रहा मान लो ये डीएनए फाज है ना. तो ये अब ये अटैच कर गया. दीज आर द टेल फाइबर्स. तो ये एक फाज है, इसने अटैचमेंट कर ली ऑन टू द सर्फेस ऑफ अ बैक्टीरियम और अंदर किसको भेज दिया. देर इज गोइंग टू बी एंट्री ऑफ द फाज डीएनए एंड डिग्रेडेशन ऑफ द होस्ट डीएनए. तो एक इंपॉर्टेंट चीज आपको यहाँ पे नोटिस करनी है इस डायग्राम में. यहाँ देखो दिस इज नथिंग बट द बैक्टीरियल क्रोमोसोम जो ऐसे ब्राउन से कलर में दिखाया गया है. एंड एज सून एज द एंट्री ऑफ फाज डीएनए अकर्स इन टू दिस बैक्टीरियल सेल, बैक्टीरियल क्रोमोसोम बेचारा ऐसे फ्रैगमेंट हो जाता है. सो दिस इज नथिंग बट द फ्रैगमेंटेड बैक्टीरियल क्रोमोसोम. अब ये टुकड़ों में ऐसे तितर बितर हो गया, राइट. और ये रहा हमारा क्या, ये रहा दिस इज नथिंग बट द फाज डीएनए. फाज डीएनए अब क्या करेगा, फाज जस्ट लाइक ऑल अदर वायरसेस, दिस फाज विल नाउ टेक ओवर द बैक्टीरियल सेल यू नो मशीनरी एंड इट विल मल्टीप्लाई इट्स कॉम्पोनेंट. तो ये अपने प्रोटीन्स बनवाएगा, अपने कौन से प्रोटीन, कैप्सिड प्रोटीन्स एंड टेल फाइबर वाले प्रोटीन्स, अपने जीनोम को रेप्लीकेट करेगा. सो बेसिकली सिंथेसिस ऑफ द वायरल जीनोम एंड प्रोटीन्स हो रहा है, सिंथेसिस ऑफ द वायरल जीनोम एंड द प्रोटीन्स. उसके बाद क्या होगा, असेंबली होगी. ये वायरस वायरसेस की जो रेप्लिकेशन होती है ना, एक बहुत अच्छी एनालॉजी इसकी ये होती है कि मान लो एक रोबोट मैन्युफैक्चर करने वाली फैक्ट्री है जहाँ पे यू नो अलग अलग फ्लोर्स हैं. ग्राउंड फ्लोर पे मान लो रोबोट का हेड मैन्युफैक्चर हो रहा है, फर्स्ट फ्लोर पे रोबोट्स की लिम्स, ठीक है, अपर एंड लोअर लिम्स, एंड ट्रंक मैन्युफैक्चर हो रहा है सेकेंड फ्लोर पर. लेकिन ये सारे अलग अलग फ्लोर पे जितने भी कॉम्पोनेंट्स रोबोट के मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, दे ऑल हैव टू बी असेंबल्ड टुगेदर टू फॉर्म द इंटैक्ट रोबोट. एंड दैट इज वॉट इज मेंट, आई मीन दिस एनालॉजी इज गुड टू अंडरस्टैंड वॉट इज मेंट बाय असेंबली व्हेन इट कम्स टू रेप्लीकेशन ऑफ वायरसेस, फॉर एग्जाम्पल फाजेस. तो जैसे मैंने बोला कि द फाज is going to synthesize its own genome and its proteins. Now these genomes and the proteins have to come together to form the intact, you know, individual phages, right? So head किससे बना हुआ है, protein से, tail again protein, tail fibers, all of, and the head is going to incorporate this genome which is shown in blue color. तो जब ये assemble होंगे तो बोलेंगे phage assembly, right? तो ये अब यहाँ पे इस diagram में figure number 5 में आप देख रहे हो कि बहुत सारे daughter phages बन गए ना, phages, this is daughter phage 1, 2, 3, 4, 5 and ये बाहर निकल रहे हैं. ऐसे कि ऐसे लग रहा है कि ये जो ये बैक्टीरिया था ये अपने आप में यू नो एक बॉम्ब है. अब ये बॉम्ब फट गया, मतलब बैक्टीरियम फट गया, लाइज हो गया, एंड देयर इज गोइंग टू बी रिलीज ऑफ दीज यू नो फाजेस. नाउ दीज फाजेस कैन अटैक अदर बैक्टीरिया. सो दिस इज व्हाट इज मेंट बाय अ लाइटिक फाज एंड दिस व्हाट आई टॉक्ड अबाउट जस्ट नाउ, दिस इज नथिंग बट द लाइटिक साइकिल ऑब्जर्व्ड इन द लाइटिक फाजेस. इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है, आगे बढ़ते हैं. चलो अगेन यू नो अ डिफरेंट डायग्राम टू से द सेम थिंग. सो अ मोर सिंप्लीफाइड डायग्राम. तो फाज ने अड्सॉर्ब कर लिया ऑनटू द सर्फेस ऑफ बैक्टीरियम, इंजेक्ट्स इट्स डीएनए जो कि रेड कलर में दिखाया है. ठीक है, अब बैक्टीरियल क्रोमोसोम जो कि ग्रीन कलर में है, यू कैन सी इट बिकम्स यू नो फ्रेगमेंटेड लाइक दिस, राइट.
एंड द कॉपी फाज डी एन ए प्रोटीन्स, द फाज प्रोटीन्स जो कि ब्लू कलर में है एंड फाज डी एन ए जो कि रेड कलर में है, दे आर सिंथेसाइज एंड देन दे आर असेंबल्ड. अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको नोटिस करनी है वो ये कि देखो यहाँ पे ना भी फाज से गलती हो गई. क्या गलती हो गई? गलती से उसने, एक डॉटर फाज ने अपने अंदर किसको इनकॉर्पोरेट कर लिया, दिस इज नथिंग बट द बैक्टीरियल डीएनए का फ्रैगमेंट. रेड कलर अंदर लाने की जगह उसने ग्रीन डीएनए सेगमेंट को अंदर ले लिया, बिकॉज मे बी बिकॉज उसका साइज वॉज सिमिलर टू द यू नो द फाज डीएनए का साइज. अब गलती हम सब करते हैं, ठीक है, टू एयर इज ह्यूमन. तो यहाँ पे भी टू एयर इज नॉट जस्ट ह्यूमन, टू एयर इज वायरस ऑल्सो. तो अब क्या होगा, अब यहाँ पे जब ये सेल लाइज करेगा तो ऑल दीज डॉटर फाजेज आर गोइंग टू बी रिलीज्ड एंड वन ऑफ दीज डॉटर फाजेज हैज गॉट दिस बैक्टीरियल डीएनए फ्रैगमेंट. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. अब हम आगे देखेंगे कि इसकी कॉन्सिक्वेंस, इसके रेपरकशन क्या हो सकते हैं, इसका परिणाम क्या हो सकता है. देखो ट्रांसडक्शन की अगर आप इसको गूगल करोगे तो गूगल वालों ने क्या लिखा है इसका मीनिंग, देखो द एक्शन और लिटरल मीनिंग ये है, द एक्शन और द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग समथिंग एंड स्पेशली एनर्जी और अ मैसेज इनटू अनदर फॉर्म. तो ट्रांसडक्शन बेसिकली इट इज नथिंग बट बेसिकली समझ लो इट इज अ फैंसी वर्ड टू डिस्क्राइब चेंज, कुछ परिवर्तन आना, कुछ प्रकार का यू नो चेंज आना. अब ट्रांसडक्शन, रिमेंबर जब हम यू नो मेडिसिन में बात करते हैं हमें ट्रांसडक्शन में किसको नहीं भूलना है, हमारे फाजेस, ऑल्सो नोन एज बैक्टीरियोफाजेस, जिसमें से एक प्रकार मैंने आपको भी बता दिया द लाइटिक फाज अंडरगोइंग द लाइटिक साइकिल, ठीक है. आगे बढ़ते हैं. अब याद रखो उस प्रोसेस को जहां पर मैंने बताया कि वन ऑफ द डॉटर फाजेस एरोनियसली या गलती से इनकॉर्पोरेट्स वन ऑफ द बैक्टीरियल क्रोमोसोम का फ्रैगमेंट, ठीक है. अब हम पढ़ेंगे, अब हम समझेंगे कि ट्रांसडक्शन, जनरलाइज ट्रांसडक्शन क्या होता है, ठीक है. अब देखो दिस इज सेल नंबर वन, तो दिस इज बेसिकली अ बैक्टीरियल सेल, दिस इज द बैक्टीरियल डी एन ए डेजिग्नेटेड और शोन इन यू नो लाइट ब्लू कलर. एंड आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज हैव टू प्लीज बी क्वाइट माइंडफुल ऑफ द कलर्स यूज इन दिस डायग्राम. तो यहाँ पे ये हमारा एक फाज है जिसका जो डी एन ए है वो पर्पल कलर का है. तो सो द फाज अड्सॉर्ब्स टू स्पेसिफिक सेलुलर रिसेप्टर्स एंड इंजेक्ट्स डी एन ए इन टू द सेल. तो ये रहा फाज डी एन ए जो कि पर्पल कलर का दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है. अब क्या होगा, अब एक इंपॉर्टेंट चीज आप क्या देख रहे हो, द बैक्टीरियल डीएनए गेट्स फ्रैगमेंटेड. सो फ्रैगमेंटेशन ऑफ द बैक्टीरियल डीएनए जो कि स्काई ब्लू कलर में था, राइट. अब सबसे पहले क्या होगा, अब फाज अंदर जाएगा, ये टेक ओवर कर लेगा बैक्टीरियल मशीनरी को और अपनी मल्टीप्लीकेशन, अब बैक्टीरिया को मैनिपुलेट करेगा, बैक्टीरिया पे डोमिनेट कर रहा है. तो उस बैक्टीरिया बेचारे का क्रोमोसोम इसने फ्रैगमेंट करा दिया. नॉट जस्ट दैट, अब ये खुद का भी फायदा क्या कराएगा, मल्टीप्लाई करवाएगा, जिसके दौरान क्या होगा, अर्ली ट्रांसक्रिप्शन या ट्रांसलेशन ऑफ फाज डी एन ए टू कन्वर्ट अ सेल इन टू अ फाज फैक्ट्री एंड रेप्लीकेट फाज डी एन ए. तो बेसिकली देखो जब प्रोटीन्स बनते हैं ना फाज के, तो कुछ होते हैं अर्ली प्रोटीन्स विच आर एंजाइमेटिक प्रोटीन्स एंड कुछ होते हैं लेट प्रोटीन्स. ये सारी चीज़ें आपने बायोकेम में भी पढ़ी होंगी, है ना. तो बेसिकली सेम चीज़ हो रही है जो मैंने थोड़ी देर पहले बताई, फाज का डी एन ए अर्ली एम आर एन एज आर गोइंग टू बी यू नो ट्रांसक्राइब, फिर उनसे अर्ली प्रोटीन्स आर गोइंग टू बी ट्रांसलेटेड, है ना. तो फॉलोइंग रेप्लीकेशन ऑफ डी एन ए द फास्ट स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स आर रेप्लीकेटेड. तो भाई स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स आर नथिंग बट द लेट प्रोटीन्स. सो ब्रॉडली फास्ट के प्रोटीन्स को दो प्रकार में विभाजित या डिवाइड कर सकते हैं, अर्ली प्रोटीन्स लेट प्रोटीन्स. अर्ली प्रोटीन्स आर एंजाइमेटिक प्रोटीन्स, लेट वंस आर द स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स, राइट. तो अभी यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे इस वाले डायग्राम में, विच लेट मी स्टार मार्क दिस डायग्राम, यहाँ पे अब कितने सारे ये अर्ली एम आर एन एज प्रेजेंट हैं, फाज डीएनए वगैरह प्रेजेंट है. अब इन सबको, अब रोबोट वाली एनालॉजी की याद करो, अब इन सबको साथ में लाना होगा, मतलब कि असेंबली करानी होगी टू क्रिएट द डॉटर फाजेस, ठीक है. तो असेंबली ऑफ फाजेस होगी एंड देयर शुड बी रिलीज ऑफ दीज डॉटर फाजेस बाय द सेल लाइसिस. सेल लाइसिस, अब यहाँ पे भी क्या गलती हो गई, गलती ये हो गई कि भाई ये लेट मी जस्ट लेबल द डॉटर फाजेस नंबर 1, 2, 3, 4 and 5, राइट. तो ये सेल लाइस हो गया. अब इसमें से 2, 3, 4, 5 के अंदर जो जीनोम है दैट इज नथिंग बट द पर्पल कलर जीनोम, दैट इज द जीनोम
of the phage only, and जो डॉटर फाज नंबर वन है उसके अंदर ब्लू कलर का जीनोम है. ब्लू मैंने इसका कलर बताया था. ब्लू कलर इज नथिंग बट द कलर ऑफ द बैक्टीरियल डीएनए. दैट इज व्हाई आई रिक्वेस्टेड यू ऑल टू बी वेरी माइंडफुल एंड वॉचफुल ऑफ द कलर्स यूज इन दिस डायग्राम. सो एज यू कैन सी ओवर हेयर, देखो दिस वन फाज, ये वाला नंबर वन वाला फाज हैज इनकॉर्पोरेटेड अ पीस ऑफ द बैक्टीरियल डीएनए बाय मिस्टेक. दिस इज नोन एज अ ट्रांसड्यूसिंग फाज. अभी हमने ट्रांसडक्शन की डेफिनेशन पढ़ी कि भाई ट्रांसडक्शन इज नथिंग बट अ फैंसी वर्ड फॉर चेंज. तो ये वाला फाज चेंज हो गया, इसके अंदर अपना डीएनए नहीं है, बैक्टीरिया का डीएनए है, ये खुद बदल गया. प्लस अब ये किसी और फेलो बैक्टीरियम को भी परिवर्तित या चेंज कर सकता है. कैसे? उस प्रोसेस को बोलेंगे जनरलाइज ट्रांजेक्शन. सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो बैक्टीरियल फ्रैगमेंट, जो बैक्टीरियल क्रोमोसोम था जो फ्रैगमेंट हुआ था, लेट मी हाईलाइट दिस, ये वाला. अब बैक्टीरियल क्रोमोसोम तो कितने सारे टुकड़ों में टूट गया. अब इट इज़ जस्ट अ प्रोसेस ऑफ चांस और लक कि इतने सारे टूटे हुए फ्रैगमेंट्स में से कोई भी इनकॉर्पोरेट कर हो सकता था इस डॉटर फाज नंबर वन में. इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ चांस. सो दिस इज कॉल्ड एज जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन. कोई भी बैक्टीरियल जीन फ्रैगमेंट इसका मतलब इस फाज डॉटर फाज नंबर वन का पार्ट बन सकता था. तो ऐसे कोई स्पेसिफिक नहीं है कि बैक्टीरिया ये एक स्पेसिफिक जीन ऑफ बैक्टीरियम को ही अंदर अपने ले रहा है. ये रैंडमली किसी को भी ले सकता है. बस एक कंडीशन यहाँ सेटिस्फाई होनी चाहिए कि द साइज ऑफ दैट बैक्टीरियल क्रोमोसोम का फ्रैगमेंट शुड बी मोर और लेस द सेम एज द साइज ऑफ द फाज डीएनए. यही चाहिए बस, और कुछ नहीं. Because so basically what I'm trying to say is ki because any gene could be incorporated by chance or by luck by this phage number one, to isko hum kya bolte hain, generalized transduction, right? So this, it's a generalized transducing phage because every gene had an equal chance of being incorporated, and when this phage infects another similar cell, it takes the bacterial genes from cell 1 to 2, creating the opportunity for new combinations. kya matlab hua iska? अब इसको देखो. सी दिस इज अ सेल नंबर टू, दिस इज अनदर बैक्टीरियल सेल, एंड दिस इज दैट फाज जिसके पास क्या था, ये वाला ब्लू वाला बैक्टीरियल डीएनए गलती से आ गया था. सो दिस इज अ बैक्टीरियल डीएनए फ्रॉम सेल नंबर वन, राइट? अगर तो इस बैक्टीरियल डीएनए की जीन्स आर होमोलोगस टू दिस सेल नंबर टू वाली जीन्स, एंड ये एक्सप्रेस कर रहा है रेक ए प्रोटीन, तो क्या होगा? देयर विल बी न्यू कॉम्बिनेशंस आर पॉसिबल. New combinations. Most welcome, X Smith. New combinations are possible if homologous recombination produces allelic exchange. ठीक है, तो वही सेम चीज. तभी मैंने शुरू में ही क्लैरिफाई कर दिया था, समझा दिया था कि होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन क्या होता है, साइट स्पेसिफिक क्या होता है. तो यहाँ पे होमोलोगस हो रहा है, क्यों? क्योंकि रेक ए प्रेजेंट है, और जो जीन अंदर आई, अंदर कौन लेके आया? फाज लेके आया. फाज लेके आया सेल नंबर वन, मतलब बैक्टीरियल सेल नंबर वन से. और किसमें अब फाज, किसको अटैक कर रहा है? फाज का काम ही क्या है? फाज को भगवान ने बनाया कि तू जा बैक्टीरिया को ही तंग कर, बैक्टीरिया को ही अटैक कर. ठीक है, तो अब ये तंग करने पहुंच गया सेल नंबर टू को. इज दिस क्लियर? लेट मी नो प्लीज गाइज इन द कॉमेंट सेक्शन, ताकि मैं आगे बढ़ूं. एनी डाउट सो फार? तो दिस इज नथिंग बट जनरलाइज ट्रांसडक्शन, है ना? अब हम देखेंगे. अब देखो, अगर हम कह रहे हैं कि भाई देखो, ट्रांसडक्शन का मैंने मतलब समझा दिया, मैंने ये बता दिया जनरलाइज ट्रांसडक्शन क्या होता है. अगर हम ये कह रहे हैं कि जनरलाइज ट्रांसडक्शन नाम की कोई चीज होती है, तो कोई कुछ स्पेशल भी होना चाहिए. स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन फिर क्या होता है? अभी सुन के ही समझ जाओ कि स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन का फिर यही मतलब होता होगा कि कोई स्पेशल तरह की जीन ट्रांसफर हो रही है फ्रॉम वन बैक्टीरियम टू अनदर. एंड यही होता है इसका मतलब, जो अभी हम नेक्स्ट पढ़ेंगे. डोंट वरी, आई जस्ट इरेज दिस. वन सेकेंड, अभी क्लियर है? होल्ड ऑन प्लीज. अभी क्लियर है? मैंने ना उसको हाईलाइट कर दिया, तो अभी आपको वैसी लग रही होगी. डोंट वरी, पीडीएफ आपको मिल जाएगा. चलो मैं यहां पे ना अभी हाईलाइट यूज नहीं करूंगी, बिकॉज द टेक्स्ट अदरवाइज गेट्स ब्लर्ड. हैप्पीनेस, इज दिस क्लियर नाउ? सो मैंने इस पर्टिकुलर स्लाइड से इंक मार्किंग्स हटा दिए. हैप्पीनेस, आई होप दिस इज क्लियर. नाउ यू आर हैप्पी, एवरीबडी इज हैप्पी. आई होप इट इज विजिबल नाउ. थैंक्स फॉर ब्रिंगिंग इट टू माय नोटिस. इवन आई थॉट कि थोड़ा सा वो ब्लर लग रहा है टेक्स्ट.
इट कांट बी जूम्ड मोर देन दिस, बट डोंट वरी. आपको समझ में आया, कोई डाउट पूछना है, इसकी टेक्स्ट की चिंता मत करो, ये जब PDF एक्सपोर्ट होगा तो ये प्रॉपर टेक्स्ट उसमें आएगा, इट विल बी लेजिबल. इज योर इंटरनेट कनेक्शन ओके हैप्पीनेस? इज दिस प्रॉब्लम हैपनिंग विद हैप्पीनेस ओनली और अदर्स ऑल्सो? लेट मी नो, बिकॉज एज फार एज आई कैन सी ऑन माई फोन एवरीथिंग इज क्लियर. चलो गाइस, दिस इज द जनरलाइज ट्रांजैक्शन, ठीक है. अब हम देखेंगे स्पेशलाइज ट्रांजैक्शन, जो कि बाय द वे देखा गया एक स्पेशल काइंड ऑफ फाज जिसको बोलते हैं लैम्डा फाज, विच इन्फेक्ट्स ई कोलाई, ठीक है. सो देर इज अ फाज कॉल्ड एज लैम्डा फाज, ठीक है. लैम्डा फाज विच इज़ वन ऑफ द मोस्ट वाइडली स्टडीड फाजिस, इसको अच्छे से यू नो स्टडी किया गया है. इट इज़ नोन टू इन्फेक्ट वॉट? इट इन्फेक्ट्स द बैक्टीरियम एस्चेरिशिया कोलाई, ठीक है, एस्चेरिशिया कोलाई. अब देखो ये फाज स्टडी, इस फाज के बारे में क्या पता किया गया है. चलो आई वोंट डू स्लाइड शो आई, बिकॉज विदाउट स्लाइड शो इट कैन बी जूम्ड इवन यू नो टू अ ग्रेटर एक्सटेंट. चलो भाई आगे बढ़ते हैं. तो ये रहा लैम्डा फाज, ये वाला पर्पल कलर का. वन सेकेंड गाइस, ओके. सो दिस लैम्डा फाज, नाउ सी दिस, सो दिस इज द लैम्डा फाज, है ना, पर्पल कलर का. तो दिस लैम्डा फाज वॉज इंजेक्टेड, आई मीन दिस लैम्डा फाज ने अपना DNA इंजेक्ट कर दिया एंड दिस DNA गॉट सर्कुलराइज, राइट. तो इसका DNA पर्पल कलर का है बेसिकली, राइट. एंड अभी लैम्डा फाज की खास बात क्या है, अब देखो ये एक आई मीन दिस येलो आउटलाइन एज यू आर सीइंग ओवर हेयर, दिस इज नथिंग बट द बैक्टीरियम, लेट्स से दिस इज द ई कोलाई विच एज आई सेड इज कॉमनली अटैक्ड बाय लैम्डा फाज, राइट. अब इमेजिन करो ये बैक्टीरियम ना एक प्रोटीन बना रहा है, उस प्रोटीन का नाम होता है लैम्डा रिप्रेसर, जो कि यहाँ पे ऑरेंज कलर से हमने दिखाया है. अब क्या होगा जब ये इस बैक्टीरियम को अटैक किया लैम्डा फाज ने, अटैक का मतलब फाज ने अंदर किसको भेज दिया, अपने पर्पल कलर के डीएनए को. एंड साइमल्टेनियसली एक और चीज हुई कि बैक्टीरियम ने क्या किया, बैक्टीरियम ने एक प्रोटीन बनाना चालू किया, उस प्रोटीन का नाम है लैम्डा रिप्रेसर. तो दिस इज बेसिकली अ प्रोटीन. अब इसके नाम से ही समझ जाओ कि ये काम क्या करेगा. लैम्डा रिप्रेसर, रिप्रेस मतलब किसी को रोकना, स्टॉप करना, सप्रेस करना. तो लैम्डा रिप्रेसर एक ऐसा प्रोटीन है जो लैम्डा फाज की रेप्लिकेशन को या उसकी साइकिल को सप्रेस करेगा. और अगर तो बैक्टीरियम सक्सेसफुल या सफल हो गया इसको जल्दी से बनाने में, मतलब कि इफ द लैम्डा रिप्रेसर इज मेड क्विकली एनफ, एक्टिव फाज प्रोडक्शन इज इनहिबिटेड. तो फिर क्या हो रहा है, ये फाज अब मल्टीप्लाई नहीं करेगा, कुछ लाइसेंस वगैरह कुछ नहीं करेगा, जो भी मैंने थोड़ी देर पहले लाइटिक साइकिल बताई थी, राइट. तो ये फाज ने अपने डीएनए को अंदर भेजा, साइमल्टेनियसली बैक्टीरिया भी चलाक निकला. बैक्टीरिया ने क्या किया, मैं बना दूंगा लैम्डा रिप्रेसर, जो कि ये ऑरेंज कलर का ट्रायंगल है, और मैंने फटाफट से बना लिया. तो अब ये फाज अपनी मर्यादा में रहेगा, ये मल्टीप्लाई नहीं करेगा. तो फिर फाज ने सोचा कि मैं अब क्या करूं, कुछ तो मैं करूंगा, अगर मैं मल्टीप्लाई नहीं कर सकता तो चलो मैं जाके ना अपने आप को इंसर्ट करवा लेता हूं बिटवीन द बायोटिन सिंथेसिस जीन एंड गैलेक्टो सिंथेसिस जीन, ठीक है. तो लैम्डा डीएनए क्या करता है, अपने आप को इंसर्ट करवा लेता है ओनली बिटवीन बायोटिन सिंथेसिस जीन एंड गैलेक्टो सिंथेसिस जीन्स, इस तरह से, राइट. अब आई वुड वॉन्ट यू ऑल टू प्लीज नोटिस द दरवाजे और द डोर्स प्रेजेंट इन दीज टू जीन सेगमेंट्स. एक तो भाई बैक्टीरियल क्रोमोजोम है स्काई ब्लू कलर का, इसके ये दरवाजे हो गए, तो दिस इज नथिंग बट द इंटीग्रेशन साइट्स, इंटीग्रेशन साइट्स ऑन द बैक्टीरियल क्रोमोजोम. एंड ये वाली आर दी इंटीग्रेशन साइट्स, पर्पल जो दरवाजा दिख रहा है प्रेजेंट इन द पर्पल कलर्ड क्या कहते हैं जीनोम ऑफ द फाज, है ना. तो अब ये देखो ये इसने अपने आप को लैम्डा
फाज वाला जो डीएनए था इसने इंसर्ट करा लिया है ना. तो बेसिकली द लैम्डा फाज प्रोडक्शन इज रिप्रेस्ड और सप्रेस्ड. क्यों? क्योंकि लैम्डा रिप्रेसर नाम का प्रोटीन प्रेजेंट है जिसका काम ये है, जिसका काम है नजर रखना फाज के ऊपर कि तू मल्टीप्लाई नहीं करेगा, जब तक मैं हूं तू मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, राइट. तो अब क्या हो रहा है, द लैम्डा डीएनए रेप्लीकेट्स एवरी टाइम द ई कोलाई डीएनए रेप्लीकेट्स. कुछ नहीं हो रहा है, बैक्टीरियम यहाँ पे डोमिनेंट है. कौन सा बैक्टीरियम? ई कोलाई, जिसको अटैक हुआ था. मैंने बताया था कि लैम्डा फाज इज गोइंग टू इन्फेक्ट, इसका सॉफ्ट टारगेट क्या है? ई कोलाई. तो कुछ नहीं है, बैक्टीरियम की जिंदगी पे कोई असर नहीं पड़ रहा. उसकी जो जिंदगी पहले ठीक चल रही थी अभी भी ठीक चल रही है, बस एक चेंज आ गया कि भाई फाज डीएनए ने अपने आप को इंसर्ट करा लिया, बाकी सब कुछ कुशल मंगल है बैक्टीरियम की लाइफ में, राइट. लेकिन अब हम इस बैक्टीरियम को, अब इसको क्या बोल देंगे, सी दिस इज नोन एज लाइसोजेनाइज्ड लैम्डा. लाइसोजेनाइज अब क्या मतलब है इसका, देखो इस ये वाला फाज, सच अ फाज विच गॉट इट सेल्फ इंटीग्रेटेड इनटू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम इज नोन एज प्रोफाज. इट इज नोन एज प्रोफाज एंड दिस इज नथिंग बट अ व्हाट इज मेंट बाय अ टेम्परेट फाज. नाउ सी दिस, मैंने फाजेस बताया था ना दो तरह के होते हैं, लेट मी जस्ट गो बैक. ये देखो तो टेम्परेट फाजेस को सोच लो कि भाई दीज हैव गॉट अ यू नो गुड टेम्परमेंट, दे आर द आई मीन गुड टेम्परमेंट, लेकिन ये उतने भी गुड नहीं होते. कैसे गुड नहीं होते अभी अभी थोड़ी देर में पता चलेगा. कई बार ना लोग ऊपर ऊपर से बहुत अच्छे होते हैं लेकिन एंड में तुम्हें ट्रू कलर्स देखने को मिलेंगे. तो ये टेम्परेट फाज बिल्कुल उन लोगों के जैसे हैं कि दे हैव अ गुड टेम्परमेंट अपेरेंटली, ऊपर ऊपर से सुपरफिशियली, राइट. तो टेम्परेट फाजेस वो होते हैं विच इंटीग्रेट देमसेल्व्स, विच इंटीग्रेट देयर जीनोम into the bacterial genome and such phages are known as prophages. ठीक है, they are known as prophages. ठीक है, अब क्या होगा, अब चलो हम अब एक सिनेरियो लेते हैं जहां पे ना जो हमारा लैम्डा रिप्रेसर था, जो मैंने ऑरेंज जो ऑरेंज कलर में यहाँ पे दिखाया है, लैम्डा रिप्रेसर मान लो वो डैमेज हो गया या फिर वो बनना ही बंद हो गया. सो इफ लेट से देर इज डैमेज्ड लैम्डा रिप्रेसर और द लैम्डा रिप्रेसर द और द लैम्डा रिसेप्टर स्टॉप्स getting made or stops getting synthesized, तो क्या होगा. अब इसके नाम से ही सोचो कि पहले लैम्डा रिप्रेसर क्या करता था, रिप्रेस कर रहा था लैम्डा प्रोटीन को. जब ये अब खुद ही नहीं होगा, खुद डैमेज हो गया, नहीं बन रहा, तो क्या होगा, अब ये रिप्रेस नहीं कर पाएगा. किसको रिप्रेस नहीं कर पाएगा? फाज को रिप्रेस नहीं कर पाएगा, राइट. तो जब ये रिप्रेस नहीं कर पाएगा तो इसका परिणाम क्या होगा, अब फाज जो चिपक गया था बैक्टीरियल क्रोमोसोम से, अब वो अपने आप को बाहर निकाल देगा. और जब ये बाहर निकालेगा तो ये कोई गलती, इमेजिन अभी इस डायग्राम में कोई गलती नहीं कर रहा, मतलब कि गलती से मेरा क्या मतलब है, जब इसको बाहर आना होगा ना तो सिर्फ चुपचाप अकेले बाहर आएगा. ये बैक्टीरियल क्रोमोसोम की कोई जीन को चोरी करके नहीं लेके आएगा, चुपचाप बाहर आ गया. देखो ऐसे बाहर आ गया, राइट. तो अब ये हो सकता है मल्टीप्लाई करना शुरू कर दे, अपनी लाइटिक साइकिल में आ जाए. तो मैं ये बोल सकती हूँ कि जो टेम्परेट फाजेस है ना, जिनकी मैंने बोला कि दिखने में ऊपर ऊपर से सुपरफिशियली टेम्परमेंट अच्छी है, दे आर यू नो लाइक साइलेंट यू नो टाइम बॉम्ब्स. जैसे ही लैम्डा हमारा जो लैम्डा रिप्रेसर है वो डैमेज हो गया या बनना बंद हो जाएगा, तो लैम्डा फाज का जो डीएनए था जो पर्पल कलर में दिखाया था, अब वो बाहर आ जाएगा बैक्टीरियल क्रोमोसोम से, जहां पे पहले जाके वो इंटीग्रेट कर गया था. जब जैसे ही वो बाहर आ जाएगा, इट कैन यू नो एंटर इनटू इट्स लाइटिक साइकिल. तो दिस टेम्परेट फाज नाउ कैन ऑल्सो एंटर द लाइटिक साइकिल, मतलब कि अपने ये अपने आप को मल्टीप्लाई करवाएगा, फाज को प्रोड्यूस कराएगा. तो वो वाले डॉटर फाजिस कैसे बाहर निकलेंगे? बाय द लाइसिस ऑफ दिस ई कोलाई, राइट. अब जैसे मैंने बोला कि गलतियां सबसे होती हैं, यहां पे भी मान लो गलती हो गई. अब गलती से मेरा क्या मतलब है, अगेन सिनेरियो क्या है, यहां पर हमारा लैम्डा रिप्रेसर डैमेज हो गया. अब जब रिप्रेसर डैमेज हो रहा है या नहीं बन रहा है, तो जो पर्पल वाला यू नो जीनोम है, किसका जीनोम है? वो लैम्डा का. अब वो सोचेगा कि चलो मैं बाहर आता हूँ, इस बार वो गलती कर लेगा, ठीक है. अब इसको बोलते हैं एक्सेशन एरर. एक्सेशन मतलब टूटना, बाहर आना. अब यहाँ पे टूटने या बाहर आने के टाइम पर गलती क्या हो रही है, इट पिक्स अप बैक्टीरियल जीन अलॉन्ग विद इट, राइट. अब यहाँ पे देखो, तो ये वाली ब्लू वाली जीन इसने अपने साथ में ले ली. नाउ आई वुड वॉन्ट यू ऑल टू प्लीज नोटिस दिस,
ये जो बैक्टीरिया जो लैम्डा फाज का डीएनए था, ये जब इंटीग्रेट करवाया था इसने अपने आप को इनटू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम, इट ऑलवेज गेट्स इटसेल्फ इंटीग्रेटेड बिटवीन द बायोटिन सिंथेसिस की जीन एंड गैलेक्टोसिंथेसिस की जीन, राइट? तो जब ये बाहर आएगा ना, तो या तो ये अपने साथ ये वाली बायोटिन वाली जीन ले आएगा या फिर गैलेक्टोज वाली, दोनों जीन्स को लेके नहीं आएगा, अदरवाइज इसका साइज बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इस डायग्राम में हम देख रहे हैं कि इसने किस कौन सी जीन को बाहर लेके आ गया अपने साथ में, गैलेक्टोसिंथेसिस की जीन, राइट? तो अब ये तो दिस इज द नाउ द जीनोम ऑफ द ऑफ दिस फाज, एज यू कैन सी इट इज नॉट ओनली कैरिंग द पर्पल कलर बट इट इज ऑल्सो हैज गॉट सम स्काई ब्लू कॉम्पोनेंट। दैट स्काई ब्लू कॉम्पोनेंट इज नथिंग बट द बैक्टीरियल जीन, कौन सी जीन? गैलेक्टोज जी प्लस जी, मतलब गैलेक्टोसिंथेसिस वाली जीन। अब इमेजिन करो ये वाला फाज अगर किसी और बैक्टीरियम को अटैक करेगा तब क्या होगा, आप वो देखते हैं। देखो अब इसको बोलते हैं स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन, मतलब कि अब एक स्पेशल प्रकार की जीन ही ट्रांसफर करी जा सकती है, रैंडमली कोई भी जीन ट्रांसफर नहीं होगी। तो स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन का क्या मतलब है, इमेजिन करो ये वाला फाज विच इज कैरिंग दिस गैलेक्टोसिंथेसिस वाली जीन, इट इन्फेक्ट्स अ बैक्टीरियम विच इज गैल नेगेटिव, मतलब ये बैक्टीरियम जो है उसके पास गैलेक्टोसिंथेसिस जीन नहीं है, राइट? तो ये बैक्टीरियम ने, दिस फाज ने ऐसे अटैक किया, अंदर कौन सा, अंदर किसको भेज दिया, इस पूरे जीन सेगमेंट को। द पर्पल पार्ट ऑफ द जीन सेगमेंट रेफर्स टू द डीएनए ऑफ दिस फाज इटसेल्फ एंड द स्काई ब्लू कलर पार्ट ऑफ द जीनोम रेफर्स टू द इज नथिंग बट द बैक्टीरियल जीन, कौन सी बैक्टीरियल जीन? गैलेक्टोसिंथेसिस जीन। एंड भगवान की कृपा से ये वाला जो डॉटर बैक्टीरियम है, इट इज ऑल्सो एक्सप्रेसिंग वॉट द रिकॉम्बिनेस ए प्रोटीन, राइट? तो अब देखो इस बैक्टीरियम के जीनोम में गैल माइनस जीन है, तो गैल माइनस गैल प्लस, आई मीन होमोलोगस एक्सचेंज इज गोइंग टू बी टेकिंग प्लेस बिकॉज रेक ए एंजाइम ऑल्सो इज गोइंग टू बी देयर। सो बेसिकली इफ द सेल, इफ द बैक्टीरियम सेल इज रेक ए पॉजिटिव, देन द गैल जीन मे बी स्टेबिलाइज बाय होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन, एंड ये वाला बैक्टीरियम विच वॉज प्रीवियसली गैल नेगेटिव नाउ गेट्स इनकॉर्पोरेटेड इन इट्स जीनोम द गैल प्लस वाली जीन। सो दिस इज स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन। तो यहाँ पे इस प्रोसेस, इसी प्रकार से बिल्कुल सेम तरीके से बायोटिन सिंथेसिस की जीन भी ट्रांसफर हो सकती है, तो इसको क्या बोलते हैं हम, स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन। इज दिस क्लियर एवरीवन? यस और नो गाइस, प्लीज लेट मी नो। ओके, अगेन दिस इज अ सेम थिंग गाइस। तो लैम्डा डीएनए वाज इंजेक्टेड एंड सर्कुलराइज्ड, लैम्डा रिप्रेसर अगर जल्दी से बन गया तो एक्टिव फाज प्रोडक्शन इनहिबिट होती है, तो अगेन रेपिटेशन, इट इज गोइंग टू इंसर्ट इटसेल्फ ओनली एंड ओनली बिटवीन द बायोटिन एंड यू नो गैलेक्टोसिंथेसिस जीन्स, राइट? तो लैम्डा फाज प्रोडक्शन इज रिप्रेस्ड, लेकिन लैम्डा डीएनए रेप्लीकेट्स एवरी टाइम द ईकोलाई का डीएनए रेप्लीकेट्स। Alright, so to summarize the methods of the bacterial, the methods of the horizontal gene transfer in bacteria, transformation, conjugation, transduction, हमने इसी sequence में पढ़े हैं। Cell to cell contact किस में needed है, तो remember C से contact, C से क्या, conjugation, सिर्फ conjugation में चाहिए contact, बाकी दोनों में नहीं चाहिए। Does it acquire antecedent या पहले से phage infection? फाज मैंने किस में बताया, सिर्फ एंड सिर्फ ट्रांसडक्शन में, बाकी दोनों में नहीं। इस कॉम्पिटेंसी रिक्वायर्ड, कॉम्पिटेंसी मैंने क्या बताया था, कॉम्पिटेंसी का मतलब है द बैक्टीरियल सेल शुड एक्सप्रेस सर्टन फेविकॉल या फेविस्टिक काइंड ऑफ अ सब्सटेंस, इन अदर वर्ड्स अ प्रोटीन विच कैन बाइंड टू द डीएनए प्रेजेंट इन द यू नो इन द एनवायरमेंट इन द विसिनिटी विच आई सेड इज नीडेड इन ट्रांसफॉर्मेशन, जो मैंने सबसे पहले आज डिस्कस किया है। इट इज नॉट नीडेड इन द अदर टू, नॉट नीडेड इन इन कॉन्जुगेशन और ट्रांसडक्शन। इज नेकेड या फ्री डीएनए इन्वॉल्व्ड, यस अगेन इन transformation, not in conjugation or transduction. Is recombination needed to stabilize the new genes? Yes. Transformation mein change, jaise humne discuss kiya tha, conjugation mein F plus एंड एफ माइनस क्रॉस में नहीं चाहिए बिकॉज उसमें सिर्फ प्लाज्मिड ट्रांसफर हो रहा है, लेकिन एच एफ आर और एफ माइनस के क्रॉस में चाहिए जैसा हमने डिस्कस किया है, एंड ऑब्वियसली ट्रांसडक्शन में भी चाहिए जैसे अभी मैंने बता दिया, इन स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन या जनरलाइज ट्रांसडक्शन में, ठीक है? देन ऑल राइट, देन द टू काइंड ऑफ यू नो ट्रांसडक्शन, द टू काइंड ऑफ ट्रांसडक्शन, जनरलाइज एंड स्पेशलाइज। सो जनरलाइज्ड
का मैकेनिज्म क्या है, एरर इन दी असेंबली. जैसे मैंने बताया कि इतने सारे टुकड़े हो रखे हैं बैक्टीरियल क्रोमोसोम के, इतने सारे फ्रैगमेंट्स हैं, कोई भी फ्रैगमेंट अगर यू नो असेंबली के दौरान एक डॉटर फाज के अंदर आके इनकॉर्पोरेट हो गया, बैठ गया, तो उसको बोलते हो जनरलाइज ट्रांसडक्शन. लेकिन स्पेशलाइज में क्या होगा, लैम्डा फेज को याद करो, लैम्डा फेज इकोलाई को पहले इन्फेक्ट जब करेगा तो अपने आप को इंसर्ट करवा लेगा बिटवीन ओनली एंड ओनली गैलेक्टोसिंथेसिस जीन एंड बायोटिन सिंथेसिस जीन. और ये तब कब होगा, जब लैम्डा रिप्रेसर नाम का प्रोटीन प्रेजेंट होगा, सो दैट द फाज कैन नॉट एंटर इट्स लाइटिक साइकिल. ठीक है, और अगर तो फाज जो लैम्डा रिप्रेसर डैमेज हो गया एंड यू नो सब्सिक्वेंटली स्पेशलाइज ट्रांजेक्शन कैन अकर. सो स्पेशलाइज ट्रांजेक्शन के लिए मैकेनिज्म क्या है, एरर ऑफ एक्सेशन. एरर क्या होगा कि वो अपनी कि वो चोरी कर लेगा गैलेक्टोस की जीन, या तो चोरी कर लेगा या बायोटिन की, दोनों नहीं जीन्स उठाएगा क्योंकि अदरवाइज उसका साइज बहुत लंबा हो जाएगा. द जीन मतलब जो जीन सेगमेंट है उसका साइज बहुत लंबा हो जाएगा, राइट. एंड इट रिक्वायर्स स्टेबल इंटीग्रेशन ऑफ द प्रोफाज डीएनए. सो जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि भाई जनरलाइज ट्रांजेक्शन में व्हाट जीन्स कैन बी ट्रांसफर्ड, एनी. लेकिन स्पेशलाइज में ओनली जीन्स नेक्स्ट टू द इंसर्शन साइट कैन बी ट्रांसफर्ड. ऐसे रैंडमली कुछ नहीं हो सकता. इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है. सो गाइस, दैट्स अबाउट द थ्री इंपॉर्टेंट मेथड्स ऑफ हॉरिजॉन्टल जीन एक्सचेंज इन बैक्टीरिया. सो मैंने क्लास के शुरू में, आज के सेशन के शुरू में ही आपको एक चीज़ बताई थी कि चेंज इज़ द ओनली कॉन्स्टेंट इन द यूनिवर्स. तो बैक्टीरिया को भी अगर अपने अपने सराउंडिंग से लड़ना है, मान लो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप करनी है या नए विजिलेंस फैक्टर्स डेवलप करने हैं, तो उसके लिए उनको नई नई जीन्स अक्वायर करनी पड़ेंगी. और ये काम कैसे हो पाएगा फ्रॉम अ फेलो बैक्टीरियम टू देयर टू अनदर बैक्टीरियम, बाय दीज इंपॉर्टेंट मेथड्स ऑफ जीन ट्रांसफर नोन एज हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफर. वंस अगेन आई टूवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन वुड वॉन्ट टू टेल यू another thing which is applicable not only to bacterial genetics but to life also. Remember, nothing changes if nothing changes. Theek hai. So guys, that's about today's session. Hope you enjoyed it. And for getting in touch with me, if you want, I mean, you can post your queries in the comment section. I am here now for next few minutes. If you have any doubts, if you want me to repeat something, we'll be happy to repeat it, right? And for any you know help from my side, you can connect with me on my Insta handle, that is mj.micro. Any queries, anyone? Okay then, thank you for your time and patient listening. Study well and God bless. Tomorrow also we have another Farre session. Hope to see you all.